نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم اللهم فقهنا في الدين اللهم قوينا في الدين ربي زدني علما آمين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ان شاء الله آج ہم جز نمبر 9 شروع کریں گے اور جز نمبر 9 جو شروع ہوتا ہے وہ سورہ آراف کے کنٹینیوشن کے ہی ساتھ ہوگا سورہ آراف کے ہم نے پس منظر میں دیکھا تھا اللہ رب العزت نے التذکیر بالایام اللہ کے ذریعے سے اس سورہ میں لوگ جو پچھلی امتوں کو بڑے بڑے عذاب دیے گئے ہیں ان کے متعلق بیان کیا ہے تو سورہ آراف انشاءاللہ ہم دیکھیں گے اس کے بعد سورہ انفال کا جو شروعاتی حصہ ہے وہ ہم اس پارے میں دیکھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اور سورہ آراف میں ہم نے دیکھا کہ 6 انبیاء کا ذکر کیا گیا ہے جو پری ابراہیمک ہے پوسٹ ابراہیمک ہے یعنی ابراہیم علیہ السلام سے پہلے 3 ہیں اور ابراہیم علیہ السلام کے بعد 3 ہیں ابراہیم علیہ السلام سے پہلے نوح علیہ السلام قوم عاد کے بارے میں تذکرہ پڑھا ہم نے ہود اور صالح علیہ السلام کی قوموں کے بارے میں پڑھا پھر ابراہیم علیہ السلام کے دور میں جو لوط علیہ السلام ہے اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا شعیب علیہ السلام اور انشاءاللہ پھر موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ دیکھیں گے پچھلے جو لاسٹ ہم نے ٹاپک دیکھا تھا شعیب علیہ السلام کا تذکرہ ہم پڑھ رہے تھے کہ شعیب علیہ السلام جو ہے اپنی قوم کو اپنی امت کو کیا دے رہے ہیں کہ آؤ ہدایت کی طرف اور یہی سارے نبیوں کا کیا تھا مطلب پیغام تھا کہ ایک اللہ کی طرف آ جاؤ اور جو بھی تم گناہ میں جس گناہ میں مبتلا ہو اس گناہ کو چھوڑ دو سارے نبیوں کی یہی پیغام تھا اور اس قوم میں ہر قوم میں کیا ہو گئے دو گروہ بن گئے ایک جو تھے ایمان لانے والے تھے جو کہ زیادہ تر اس کے اندر لوگ جو ہوتے تھے غریب غربا ہوا کرتے تھے اور ایک الیٹ کلاس کے لوگ ہوئے کرتے تھے جو سردار ہوتے تھے جو امیر ترین لوگ ہوتے تھے شرفا ہوا کرتے تھے وہاں کے تو وہ کیا کرتے تھے انکار کر دیتے تھے کہ ہم تمہاری بات پر ایمان نہیں لائیں گے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ساری امتوں کے بارے میں یہ بتایا کہ کس نے کیا گناہ کیا کس قسم کے وہ جرموں کا ارتکاب کیا پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے نبیوں کو ان کے پاس بھیجا تاکہ وہ راہ ہدایت پر آ جائیں پھر جب انہوں نے انکار کر دیا تو اللہ نے کیا کیا ان کو عذاب میں پکڑ لیا شعیب علیہ السلام کے متعلق ہم نے پڑھا تھا کہ شعیب علیہ السلام نے اونٹنی کا معجزہ جو کہ انہوں نے مانگا تھا کہ ہمیں کیا چاہیے معجزہ چاہیے تو شعیب علیہ السلام نے وہ معجزہ بھی دکھا دیا لیکن پھر انہوں نے کیا کیا اس اونٹنی کو مار ڈالا تو ان کو پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے عذاب میں پکڑا اب ہم انشاءاللہ شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے اس کی قوم کے سرداروں نے جو اپنی بڑائی کے گھمنڈ میں مبتلا تھے کس کی قوم سے قوم کے یہ شعیب علیہ السلام کی قوم کے متعلق بیان کیا جا رہا ہے کہ شعیب علیہ السلام کی قوم کے سرداروں نے جو اپنے بڑائی کے گھمنڈ میں مبتلا تھے اس سے کہا کہ اے شعیب ہم تجھے اور ان لوگوں کو جو تیرے ساتھ ایمان لائے ہیں اپنی بستی سے نکال دیں گے ورنہ تم لوگوں کو ہماری ملت میں واپس آنا ہوگا شعیب علیہ السلام نے جواب دیا کیا زبردستی ہمیں پھیرا جائے گا خواہ ہم راضی ہوں یا نہ ہوں یعنی شعیب علیہ السلام نے جب اس کو ان لوگوں کو دین کی دعوت دی انہوں نے کیا کہا یا تو تم ایمان لے آؤ یا ہم تمہیں کیا کر دیں گے جلا وطن کر دیں گے اپنی بستیوں سے نکال کھڑا کریں گے ہم اللہ پر جھوٹ گڑنے والے ہوں گے اگر تمہاری ملت میں پلٹ آئیں جبکہ اللہ ہمیں اس سے نجات دے چکا ہے ہمارے لیے تو اس کی طرف پلٹنا اب کسی طرح ممکن نہیں ہے الا یہ کہ خدا ہمارا رب ہی ایسا چاہے ہمارے رب کا علم ہر چیز پر حاوی ہے اسی پر ہم نے اعتماد کیا ہے اے رب ہمارے اور ہماری قوم کے درمیان ٹھیک ٹھیک فیصلہ کر دے اور تو بہترین فیصلہ کرنے والا ہے یعنی جب یہ لوگ سرکشی کرنے لگے انہوں نے اپنی حتی الامکان کوشش کر لی شعیب علیہ السلام نے کہ لوگ ہدایت کی طرف آ جائیں جب لوگ ہدایت کی طرف نہ آئے تو شعیب علیہ السلام نے دعا کی کہ یا رب اب ہمارے اور ان کے درمیان میں کیا کر دیا جائے فاصلہ کر دیا جائے اور جو بھی ہم کے ان کے متعلق جو فیصلہ کرنا ہے وہ کر دیا جائے
इसकी कौम के सरदारों ने जो इसकी बात मानने से इनकार कर चुके थे आपस में कहा, अगर तुमने शुएब अलैहिस्सलाम की पैरवी कबूल कर ली तो बर्बाद हो जाओगे। मगर हुआ ये कि एक दहला देने वाली आफत ने उनको आ लिया और वो अपने घरों में औंधे पड़े रह गए। जिन लोगों ने शुएब अलैहिस्सलाम को झुठलाया वो ऐसे मिटे कि गोया कभी इन घरों में बसे ही ना थे। शुएब अलैहिस्सलाम के झुठलाने वाले ही आखिरकार बर्बाद होकर रहे। और शुएब अलैहिस्सलाम ये कहकर इनकी बस्तियों से निकल गए कि ऐ बिरादराने कौम, मैंने अपने रब के पैगामात तुम्हें पहुंचा दिए और तुम्हारी खैर ख्वाही का हक अदा कर दिया। अब मैं उस कौम पर कैसे अफसोस करूं जो कबूल हक से इनकार करती है। यानी देखें इन्होंने क्या कहा कि ऐ लोगों, अगर तुमने शुएब अलैहिस्सलाम की बात मान ली तो तुम बर्बाद हो जाओगे। बर्बाद किस सेंस में कह रहे थे? दुनियावी जो मफाद इनके इनके अंदर जो लालच बस चुकी थी कि तिजारत में क्या किया जाए, लोगों को धोखे दिए जाए, उससे माल कमाया जाए, बातिल तरीके से लोगों के माल हड़प किए जाए, तो ये क्या कह रहे थे कि अगर शुएब अलैहिस्सलाम की बात मान ली तो क्या होगा कि हमें फिर इस बात से रुकना पड़ेगा कि हम तिजारतों में ये जो अडल्ट्रेशन कर रहे थे और सारा कुछ कर रहे थे तो ये तो हमें करने नहीं मिलेगा। तो हम क्या करते हैं, इनकी बात ही नहीं मानते, ना हम इनकी बात मानेंगे ना हमें किसी किस्म का नुकसान उठाना पड़ेगा। खुद तो कर रहे थे, दूसरों को भी यही मतलब अपनी तरफ खींच रहे थे कि नहीं नहीं इनकी बात ना मानना। अल्लाह सुबहाने तआला ने इनको बर्बाद नेस्त तो नाबूद कर दिया और बता दिया कि अल्लाह सिर्फ तुम्हारी इबादत गाहों तक नहीं होना चाहिए बल्कि तुम्हारी तिजारतों में, तुम्हारे जो भी बिजनेस है, तुम्हारे ट्रेड्स हैं, तुम्हारे जो भी माशियत है उसमें भी अल्लाह रब्बुल इज्जत शामिल होना चाहिए। कैसे? दयानतदारी के जरिए, अमानतदारी के जरिए। जो तुम दूसरों को धोखा दे रहे हो, ये एक तरीके से धोखा हो गया ना कि किसी का माल गजब कर जाना, तो ये भी तुम नहीं कर सकते। तो अल्लाह सुबहान व तआला ने इनको अजाब में मुब्तला कर लिया, अजाब में पकड़ लिया। कभी ऐसा नहीं हुआ कि हमने किसी बस्ती में नबी भेजा हो और उस बस्ती के लोगों को पहले तंगी और सख्ती में मुब्तला ना किया हो इस ख्याल से कि शायद वो आजजी पर उतर आए। यानी अल्लाह सुबहान व तआला ने एक पैटर्न बता दिया। क्या पैटर्न है? कि अल्लाह फौरन आजाब नहीं दे देता है, भाई मैंने नाफरमानी की, मेरे ऊपर आग गिर गई या पत्थर बरस गए, नहीं ऐसा नहीं है। अल्लाह सुबहान व तआला पहले क्या करते हैं, झिंझोड़ते हैं, थोड़ा शेक करते हैं कि कभी कहीं से कुछ हो गया, कहीं पर बारिश ज्यादा हो गई, कहीं पर लैंडस्लाइड्स हो गई, कहीं पर क्लाउड बर्स्ट हो गया, इस तरीके से अल्लाह सुबहान व तआला झिंझोड़ रहे होते हैं। देखिए हमें भी अल्लाह सुबहान व तआला क्या करते हैं, झिंझोड़ते हैं कि अजाब आने से पहले पहले समझ जाओ। अल्लाह फौरन अजाब में नहीं मुब्तला करते हैं। तो कहा कि अल्लाह सुबहान व तआला डायरेक्ट नहीं पकड़ते, मौके देते हैं, मोहलतें देते हैं, लेकिन फिर भी लोग अगर सख्ती पर कारबंद रहे तो फिर उनको क्या किया जाता है, अजाब में पकड़ लिया जाता है। फिर हमने उनकी बदहाली को खुशहाली से बदल दिया, यहाँ तक कि वो खूब फले फूले और कहने लगे कि हमारे असलाफ पर भी अच्छे और बुरे दिन आते ही रहे हैं। आखिरकार हमने उन्हें अचानक पकड़ लिया और उन्हें खबर तक ना हुई। अब ये क्या हुआ, यहाँ पर अल्लाह सुबहान तआला बता रहे हैं कि जब इंसान मतलब अल्लाह सुबहान तआला झिंझोड़ते हैं, शेक करते हैं कि भाई ये इस तरीके से नहीं आ रहा है, तो अल्लाह क्या करते हैं, उनके ऊपर खुशहाली के फिर दरवाजे खुलते हैं। हमने पिछले इसमें पढ़ा था, कल ही पढ़ा था कि अल्लाह सुबहान तआला हर किस्म के खुशी के दरवाजे खोल देते हैं ताकि लोग अपनी गफलत में मशगूल हो जाए। तो अल्लाह ने फरमाया कि जब हम ऐसे खुशी मतलब वो बदहाली के बाद फिर खुशहाली देते हैं तो लोग क्या कहते हैं कि अरे ये कौन सी बड़ी बात है, कभी इंसान के जिंदगी में खुशी गम आता रहता है और ये कोई वो नहीं है कि हम पर आजाब आया है, ये तो कॉमन सी बात है। ऐसे ही पहले भी लोगों पर होता आया है कि कभी खुशी मिल रही है, कभी गम में वो मुब्तला हो रहे हैं, तो हमारे ऊपर भी यही मामला हुआ है। तो देखिए ये क्या हो गई, लीनियंट हो जाना हो गया कि हम इंसान जो है अजाब को या अल्लाह सुबहान तआला की वार्निंग्स को क्या समझे, बहुत आसानी से ले ले। एक मोमिन का जो मामला होता है खौफ और रजा के दरमियान होता है, यानी कि इंसान जब ऐसा कोई अजाब आता है तो हर वक्त यही नहीं समझता कि वो अजाब है, हो सकता है कि अल्लाह सुबहान तआला ने बाकायदा मतलब किसी के ऊपर आ गया, हम कह दें कि अरे भाई वो अजाब में पकड़े गए, वो लोग जो थे अजाब में पकड़े गए, उन्होंने ये गुनाह किया होगा इसलिए अजाब में पकड़े गए, ये मामला नहीं होता। इंसान क्या करता है, मोमिन क्या करता है,
कि जब कोई आफत उसके ऊपर आती है तो फिर वो उससे खौफजदा होता है और अपने आप को रेक्टिफाई करने की कोशिश करता है, अपने आप को करेक्ट करने की, अपने आप को इम्प्रूव करने की कोशिश करता है और उम्मीद भी रखता है अल्लाह रब्बुल इज्जत से कि ये जो दिन है हमसे फिर जाएंगे और अल्लाह सुभान व तआला क्या करेगा, बेहतरी का वक्त लाएगा, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं इससे डर कर तौबा करते हैं, अल्लाह सुभान व तआला की तरफ क्या करते हैं, पलट आते हैं, रुजू करते हैं। तो यहाँ पर अल्लाह ने फरमाया लीनियंट नहीं हो जाना है किसी भी चीज को देखकर, बिल्कुल आसानी से उसको नहीं ले लेना, हो सकता है वो आजमाइश हो सकता है वो आजाब हो, तो क्योंकि हमें तो नहीं पता ना कि आजाब है या आजमाइश है, लेकिन मोमिन हमेशा क्या करता है उस चीज से खौफ ज़दा होकर अल्लाह की तरफ क्या करता है, दोबारा रुजू करता है। फिर हमने इनकी बदहाली को खुशहाली से बदल दिया, यहाँ तक कि वो खूब फले फूले और कहने लगे हमारे असलाफ पर भी अच्छे और बुरे दिन आते रहे हैं, आखिरकार हमने उन्हें अचानक पकड़ लिया और उन्हें खबर तक ना हुई, अगर बस्तियों के लोग ईमान लाते और तकवे की रवश इख्तियार करते तो हम उन पर आसमान और जमीन से बरकतों के दरवाजे खोल देते, मगर उन्होंने तो झुठलाया, लिहाजा हमने उस बुरी कमाई के हिसाब में उन्हें पकड़ लिया जो वो समेट रहे थे। देखिए हम समझते हैं कि जब हम सुन्नतों पर अमल करेंगे हमारी जिंदगी तंग हो जाएगी, हमें ये भी ये रेस्ट्रिक्शन वो रेस्ट्रिक्शन, यहाँ पर रुकना पड़ेगा ये चीज, लेकिन अल्लाह ने क्या फरमाया, जब तुम शरीयतों पर अमल करने लगोगे तो आसमान और जमीन से तुम्हारे लिए रिस्क के दरवाजे खोल दिए जाएंगे, यानी अल्लाह सुबहान तआला, जरूरी नहीं है कि हमारे पास कसरत हो जाए, किसी भी चीज की फरावानी हो जाए, लेकिन अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया बरकतों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। अब बरकत और कसरत में बहुत फर्क है, हम समझते हैं बरकत का क्या मतलब है कि कोई भी चीज जो है बहुत फरावानी के साथ हमारे पास आ जाए, हम माल में बरकत क्या समझते हैं कि माल जो 1000 की गड्डी थी वो 1,00,000 की हो जाए, ये बरकत है? नहीं, बरकत का कॉन्सेप्ट जो है क्वालिटी से रिलेटेड है, क्वांटिटी भी है उसके अंदर लेकिन क्वालिटी से मतलब ज्यादा रिलेटेड है। अगर हम कहें कि आपके शौहर में बरकत आ जाए, आपके औलाद में बरकत आ जाए, शौहर में बरकत क्या मतलब एक के बजाय 2 शौहर हो जाएंगे? नहीं, बरकत का मतलब है वो आपके लिए क्या हो जाए, आपके लिए आपके दीन के आपके दुनिया के मुताबिक हो जाए, आपके हम मिजाज हो जाए। तो यहाँ पर अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया कि जब इंसान शरीयत के ऊपर अमल पैरा होता है तो उसकी जिंदगी में बरकतें आना शुरू हो जाती हैं और वो फिर उस चीज को महसूस करता है, जो चीज थोड़ी भी होगी वो उसको पूरी हो जाएगी। बरकत का ये भी कॉन्सेप्ट है फौका तवक्का, अरबी जबान में जो बरकत का कॉन्सेप्ट है हमारी तवक्का से ज्यादा बढ़कर, जो हम इमेजिन नहीं कर सकते, जो हम परसीव नहीं कर सकते, जो हम तवक्को नहीं कर सकते, उससे ज्यादा बढ़कर अल्लाह सुबहान ताला हमें देता है, ये कसरत के उसमें चला जाता है। और फिर अल्लाह सुबहान ताला ने बरकत का ये भी कॉन्सेप्ट है कि उसकी क्वालिटी एनहांस हो जाती है, मतलब जो चीज है औलाद के अंदर बरकत अगर हम मांग रहे हैं तो वो औलादे जो ना फरमान थी वो फरमा बरदार हो जाती है, आपकी कहना मानने वाली हो जाती है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की फरमा बरदार हो जाती है, सजदे करने वाली हो जाती है। तो यानी आपका माल जो है आपको जिस वक्त जरूरत होगी आपकी वो चीज आपको उस वक्त में काम आ जाएगी, इसको बरकत कहा जाता है। बारहा ऐसा होता है ना, हमारे पास कोई चीज होती है लेकिन जब जरूरत होती है वो मिल नहीं रही होती है, लेकिन अल्लाह ने जो बरकत का कॉन्सेप्ट रखा है कि जिस चीज को जिस वक्त के लिए मतलब जब आप उसके जरूरतमंद होंगे अल्लाह सुबहान तआला उससे उस चीज से आपकी जरूरत को पूरी कर देगा, इसे बरकत कहा जाता है। और भी बहुत सारी चीजें हैं बरकत के अंदर, तो अल्लाह ने लेकिन फरमाया कि यहाँ पर क्या है, जब बंदा अल्लाह के हुक्म के ताबे हो जाता है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत हर किस्म की खैर के दरवाजे, बरकत के दरवाजे जमीन और आसमान से उसके लिए खोल देता है। फिर क्या बस्तियों के लोग अब इससे बेखौफ हो गए हैं? सॉरी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, म्यूट हो गया था हमारा माइक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फिर क्या बस्तियों के लोग अब इससे बेखौफ हो गए हैं कि हमारी गिरफ्त कभी अचानक उन पर रात के वक्त ना आ जाएगी जबकि वो सोते पड़े होंगे,
या उन्हें इत्मीनान हो गया है कि हमारा मजबूत हाथ कभी यकायक उन पर दिन के वक्त ना पड़ेगा जबकि वो खेल रहे होंगे। क्या ये लोग अल्लाह की चाल से बेखौफ हैं, हालांकि अल्लाह की चाल यानी अल्लाह की जो तदबीरें हैं वही तदबीरों से वही बेखौफ होते हैं जो तबाह होने वाले होते हैं। यानी अल्लाह सुबहान तआला ने फरमा दिया वो तो कुदरत रखता है कि तुम चल फिर रहे हो अपने बाजारों में और अल्लाह तुम्हें अजाब में पकड़ ले, और तुम अपने घरों में आराम गाहों में मौजूद हो और अल्लाह तुम्हें क्या कर ले, पकड़ ले। आप पोम्पई करके एक बस्ती है, कहा जाता है वो कौमे लूत ही है, आप उसको गूगल कीजिएगा और देखिएगा कि अल्लाह सुबहान तआला ने किस तरह से उनको अजाब में पकड़ा कि वो जिस हाल में थे जैसे थे वो वैसे के वैसे क्या होकर रह गए, उनके ऊपर लावा बरसा और सारे के सारे वैसे के वैसे जैसे थे फ्रीज होकर रह गए। और क्या उन लोगों को जो साबिक अहले जमीन के बाद जमीन के वारिस होते हैं, इस अमरे वाकई ने कुछ सबक नहीं दिया कि अगर हम चाहें तो इनके कसूरों पर उन्हें पकड़ सकते हैं, मगर वो सबक आमोज हकायक से तगाफुल बरतते हैं और हम इनके दिलों पर मोहर लगा देते हैं फिर वो कुछ नहीं सुनते। यानी अल्लाह सुबहान तआला क्या फरमा रहे, जरा देखो तो सही तुमसे पहले कितनी बस्तियां हैं जो हमने हलाक और बर्बाद कर दी, ये उन लोगों के सामने ही थी। ये जो आद और समूद की जो बस्तियां हैं ये अरब के आउटस्कर्ट्स में मौजूद थी और ये चलते फिरते जब तिजारतें करते थे तो इनकी बस्तियों से गुजरा करते थे। अल्लाह सुबहान तआला क्या फरमा रहे हैं कि इनको ये इन पर गौर नहीं करते कि एक दौर में क्या इनकी शान और शौकत हुआ करती थी और आज इनका नामो निशान तक नहीं है कि कैसे थे क्या थे। अल्लाह सुबहान तआला तुमको इनसे बाखबर कर रहा है तो उन बस्तियों से क्या इबरत नहीं लेते। हमारे भी अतराफ देखे, हम जानते हैं ना हड़प्पा मोहनजोदाड़ो फिर उसके बाद कितनी सारी इंडस वैली सिविलाइजेशन, कितनी सारी सिविलाइजेशंस थी, कैसी कैसे कौमें थी जो एक दौर में अपने नाम और अपने मतलब आर्किटेक्चर अपने हर चीज के हुनर से जानी जाती थी, माल और उनकी कसरत से जानी जाती थी, लेकिन अल्लाह ने उनको क्या कर दिया, तबाह कर दिया। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि इससे इबरत हासिल करो, ये कौमें जिनके किस्से हम तुम्हें सुना रहे हैं तुम्हारे सामने मिसाल मौजूद हैं, इनके रसूल इनके पास खुली खुली निशानियां लेकर आए मगर जिस चीज को वो एक दफा झुठला चुके थे फिर उसे वो मानने वाले ना थे। देखो इस तरह हम मुनकिरीन हक के दिल पर मोहर लगा देते हैं। मोहर लगाने का मामला एक बार में नहीं होता, ये यकबारगी का मामला नहीं होता है, ये इंसान की लगातार सरकशियों की पादाश में होता है कि इंसान जैसे हम वो पढ़ते हैं ना हदीस का मफहूम कि दिल पर एक काला सिया नुक्ता लगा दिया जाता है एक गुनाह पर, फिर दूसरे पर काला, फिर तीसरे पर काला, इस तरह से वो पूरी तरह से सिया हो जाता है, फिर उसके अंदर हिदायत नहीं आ जा सकती। इसी तरह अल्लाह सुबहान तआला उनको बार बार वार्निंग देते हैं, बार बार। देखिए हमारी तरफ आजकल जब से ये कोरोना हुआ है किस कदर अमवात हो रही है, हर रोज आपको अनाउंसमेंट सुनने मिलता है कि आज इसके घर इंतकाल हो गया, आज उसके घर हो गई वफात, आज इसके घर ये हो गया, आज इसको ये फिलहाल बीमारी हो गई, इस तरीके से वो चले गए। तो ये सारी चीजें क्या है, ये वार्निंग्स हैं, ये अल्लाह सुबहान तआला हमें वार्न कर रहे हैं कि देखो ये सिर्फ उनके साथ मामला नहीं है, कल को तुम्हारे साथ भी होने वाला है और तुम्हें नहीं पता कि वो तुम्हारे साथ कब हो जाएगा। तो इबरत इन तमाम चीजों से हासिल करो। हमने उनमें से अक्सर में कोई पास अहद ना पाया बल्कि अक्सर तो फासिक ही थे, यानी अपनी हदों से बढ़ जाते थे और अल्लाह सुबहान तआला से जो वादा करते थे उसको क्या करते थे, उसकी बेवफाई ही की। अल्लाह ने फरमाया अक्सर लोग अल्लाह से बेवफाई करने वाले हैं। फिर उन कौमों के बाद जिनका जिक्र ऊपर किया गया, हमने मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी निशानियों के साथ फिरौन और इसकी कौम के सरदारों के पास भेजा मगर उन्होंने भी हमारी निशानियों के साथ जुल्म किया, बस देखो कि उनके मुफसिदों का क्या अंजाम हुआ। यानी अभी आखिरी नबी है जिनके मुतालिक बताया जा रहा है कि मूसा अलैहिस्सलाम को आले फिरौन के पास भेजा गया। मूसा अलैहिस्सलाम की भी बेसत दो लोगों की तरफ थी, आले फिरौन फिरौनियों की तरफ थी और मूसा अलैहिस्सलाम जो अपना मौजजा लेके गए थे फिरौनियों की तरफ लेके गए थे, और जो बनी इसराइल हैं जो मूसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले हैं उनके ऊपर तौरात आई थी। तो इस तरीके से अल्लाह सुबहान तआला ने दो लोगों की तरफ मूसा अलैहिस्सलाम की बेसत रखी थी। तो कहा गया कि जुल्म किया उन लोगों ने, बस देखो कि उन मुफसिदों का क्या अंजाम हुआ। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ए फिरौन मैं कायनात के मालिक की तरफ से भेजा हुआ हूँ।
भेजा हुआ आया हूँ। मेरा मनसब यही है कि अल्लाह का नाम लेकर कोई बात हक के सिवा ना कहूँ। मैं तुम लोगों के पास तुम्हारे रब की तरफ से सरी दलील मामूरियत लेकर आया हूँ, लिहाजा तू बनी इसराइल को मेरे साथ भेज दे। पहला जो मुतालबा था ये क्या था कि जब फिरौनियों ने क्या कर रखा था, बनी इसराइल को कैद कर रखा था, अपना गुलाम बना रखा था, तो इन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम ने असा और यदे बैजा, इंशाल्लाह आगे हम पढ़ लेंगे, वो दो मोजज़े लेकर गए हैं और फिरौन को कहा कि बनी इसराइल को आजाद कर दे। फिरौन ने कहा अगर तू कोई निशानी लाया है और अपने दावे में सच्चा है तो तू उसे पेश कर, यानी मोजज़ा दिखा। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा फेंका और यकायक वो एक जीता जागता अजदहा था। इसने अपनी जेब से हाथ निकाला और सब देखने वालों के सामने वो चमक रहा था, यानी मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुभान व तआला ने दो मोजज़ात दिए और फिर उसको उन मोजज़ात को देकर क्या किया, फिरौन की तरफ भेजा। अब ऐसे मोजज़ात क्यों दिए? ऐसे मोजज़ात इसलिए दिए क्योंकि फिरौनियों के कौम में जादू बड़े सर उठा रहा था, मतलब जादू बहुत पीक पर था, तो अल्लाह सुबहान तआला ने ऐसे ही मोजज़े दिए कि जो जादू के का तोड़ करके रख दे, यानी कि जो बता दे कि जादू जो है वो तुम क्या जादू करोगे। अल्लाह सुबहान तआला ने इतना बेहतरीन मौजज़ा दिखाया कि उनके जादू जो थे सारे के सारे टूट कर रह गए। इस पर फिरौन की कौम के सरदारों ने आपस में कहा कि यकीनन ये शख्स बड़ा माहिर जादूगर है, यानी कि ये इसने क्या किया, क्योंकि जादू ही उनके जहनों में, जो उनके जहनियत में भरा हुआ था वो जादू ही था, तो उन्होंने उनको भी जादूगर कह दिया। तुम्हें तुम्हारी जमीन से बेदखल करना चाहता है, अब कहो क्या कहते हो। फिर उन सब ने फिरौन को मशवरा दिया कि उसे और उसके भाई को इंतजार में रखिए और तमाम शहर में हरकारे भेज दीजिए, यानी कि पोस्टमैन भेज दें और वो क्या करे, सारे जादूगरों को इकट्ठा करके लाए, हम भी मुकाबला करेंगे, कि हर माहिर फनकार जादूगर को आपके पास ले आए। चुनाचा जादूगर फिरौन के पास आ गए। उन्होंने कहा अगर हम गालिब रहे तो हमें इसका सिला तो जरूर मिलेगा। फिरौन ने जवाब दिया हाँ, और तुम मुकर्रब बारगाह होगे। देखें यानी यहाँ पर मामला क्या हुआ था कि फिरौन ने जब मूसा अलैहि सलाम का मौजज़ा देखा तो उसके साथ जो थे उसके मुकर्रब और खास लोग थे, जो उसके वजीर थे, उन्होंने कहा कि ये तो क्या करेगा, हमें हमारे शहर से निकाल खड़ा करेगा, तो हमने कुछ ना कुछ तो स्टेप्स लेना चाहिए। तो अब हम क्या करते हैं कि इनके जादू के तोड़ के लिए हर अतराफ के मुल्कों से भी और अपने शहर से भी क्या करते हैं, जादूगरों को बुलवा लेते हैं, और जो भी नॉलेजेबल जादूगर होंगे, जो माहिर जादूगर होंगे, उनको बुलाते हैं और इनसे इनका मुकाबला करवाते हैं। तो सारे जादूगरों को इकट्ठा कर लिया गया। अब जादूगर क्या कह रहे हैं कि हाँ जादूगर जादू तो हम करके दिखा देंगे, हमें क्या मिलेगा। तो उन्होंने क्या कहा, फिरौन ने कहा कि मैं तुम सब जादूगरों को क्या बना दूंगा, अपना कैबिनेट मिनिस्टर बना दूंगा, तुम्हें बड़ी बड़ी पोस्ट और ओहदे दे दूंगा। चुनाचा जादूगर फिरौन के पास आ गए। उन्होंने कहा अगर हम गालिब रहे तो हमें क्या सिला मिलेगा। फिरौन ने जवाब दिया कि मैं तुम्हें मुकर्रबे बारगाह कर दूंगा, मैं अपना करीबी खास बना लूंगा तुम्हें। फिर उन्होंने मूसा अलैहि सलाम से कहा तुम फेंकते हो या हम फेंके, यानी कि वो जो असा जो लाठियां थी, सारे लोग मूसा अलैहि सलाम का जो मौजज़ा था कि वो लाठी फेंकते थे तो सांप बन जाया करता था, तो सारे लोग अपनी रस्सियां अपनी लाठियां सारे जादूगर लेकर आ गए, जिनके लाठियां और जो रस्सियां थी वो सारे क्या बन जाया करते थे, सांप बन जाते थे। अब वो परमिशन ले रहे हैं मूसा अलैहि सलाम से कि क्या आप करेंगे पहले शुरुआत या हम करें। मूसा अलैहि सलाम ने जवाब दिया तुम ही फेंको। उन्होंने जो अपने आंचर फेंके, यानी कि जो भी लाठियां वगैरह थी सब फेंकी, तो निगाहों को मसमूर और दिलों को खौफ जदा कर दिया और बड़ा ही जबरदस्त जादू बना लाए। हमने मूसा अलैहि सलाम को इशारा किया कि फेंक अपना असा। इसका फेंकना था कि आन की आन में वो इनके इस झूठे तिलिस्म को, झूठे जादू को निगलता चला गया। इस तरह जो हक था वो हक साबित हुआ और जो कुछ उन्होंने बना रखा था वो बातिल होकर रहा। बातिल होकर रह गया। फिरौन और उसके साथी मैदान मुकाबला में मगलूब हुए और फतेह मंद होने के बजाय उल्टे जलील हो गए। और जादूगरों का हाल ये हुआ कि गोया किसी चीज ने अंदर से उन्हें सजदे में गिरा दिया। यानी अब ये देखें, ये ऐसा हुआ मामला कि जो इंसान जिस चीज में माहिर होता है, जो जिस चीज की महारत रखता है, उसको पता होता है कि हमारी जो फील्ड है वो किस
स्टेज पर पहुंच चुकी है, यानी जैसे अभी ये कोई फिजिशियन है, कोई मेडिसिन का ताल्लुक रखने वाला है, या कोई फिजिक्स से ताल्लुक रखने वाला है तो वो फिजिक्स वाला, या फिर कोई एस्ट्रोनॉमी से ताल्लुक रखने वाला है तो वो एस्ट्रोनॉमी से ताल्लुक रखने वाला, वो जानता है कि हमारा जो, हमारी जो तरक्की है किस लेवल तक हो चुकी है, हम चांद पर और हम सूरज पर और कहाँ कहाँ तक पहुंच चुके हैं उसको पता होता है। तो उसी तरह से जब जादूगर जो थे उनको पता था कि हमारा जो फन है, जादूगरी का फन है, वो कहाँ तक पहुंच चुका है, उसके पीक कहाँ तक है। जब उन्होंने अपना जादू दिखा दिया, अपनी पूरी महारत लगा दी, एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, सारा जादू दिखा दिया, उसके बाद जब मूसा अलैहि सलाम ने जादू मौजजा दिखाया तो इनको समझ आ गया कि ये जादू तो हो नहीं सकता, क्योंकि अभी तक हमारे फील्ड में इतनी महारत तो आई नहीं है कि जो जादू है जादू को खा जाए, इस तरीके से तो कभी हुआ नहीं है, इसका मतलब ये जादू नहीं है, ये कुछ और ही चीज है। तो वो क्या हो गए, दिल उनके आमादा हो गए कि वो सजदा कर जाएं, तो वो सारे के सारे क्या हो गए, सजदे में गिर गए, क्योंकि उन्हें यकीन हो गया कि ये जादू नहीं है, ये कलाम बरहक है जो मूसा अलैहि कलाम अभी खैर नहीं आया था, यानी कि जो मूसा अलैहि सलाम बात कह रहे हैं एक अल्लाह की और अल्लाह को मानने की, वो क्या है, हक बात है। तो सारे सजदे में गिर गए बेसाख्ता तौर पर, कहने लगे हमने मान लिया रब्बुल आलमीन को, उस रब को जिसे मूसा अलैहि सलाम और हारून अलैहि सलाम मानते हैं। फिरौन ने कहा तुम इस पर ईमान ले आए कबल इसके कि मैं तुम्हें इजाजत दूं, यकीनन ये कोई खुफिया साजिश थी जो तुम लोगों ने इस दारुल सल्तनत में की ताकि इसके मालिकों को इक्तदार से बेदखल कर दो। अच्छा तो इसका नतीजा अब तुम्हें मालूम हुआ जाता है, यानी फिरौन ने क्या कहा कि तुम लोग खुद मूसा अलैहि सलाम से मिले हुए हो, यानी तुमने पहले ही प्लान कर लिया था, ताकि हम क्या करेंगे, एक को मगलूब कर देंगे, गालिब हो जाएगा, और तुम हमें क्या कर दोगे, अपने इक्तदार से, अपने तख्तों से बेदखल कर दोगे। मैं तुम्हारे हाथ पांव मुखालिफ सिमतों से कटवा दूंगा और इसके बाद तुम सबको सूली पर चढ़ाऊंगा। उन्होंने जवाब दिया बहरहाल हमें पलटना अपने रब ही की तरफ है, यानी उन्होंने क्या कहा, अब नहीं तो कब, यानी कि हम अपनी असल मौत को मरे या तू हमें शहीद कर दे, हमारे लिए तो दोनों ही क्या है, मतलब बेहतरीन चीज है कि हम अल्लाह रब्बुल इज्जत से मिलने वाले हैं, बिल आखिर तो मिलना अल्लाह ही के पास है, लौटना तो अल्लाह ही के पास है। ये वाहिद वो लोग हैं जिन्होंने फौरन इस्लाम कबूल किया, बगैर एक ना नमाज पढ़ी है, ना को अल्लाह को सजदा किया है, अल्लाह रब्बुल इज्जत को सजदा, तो वो बेसाख्ता तौर पर गिर गए थे कि कोई इबादतें नहीं की, कोई रोजे नहीं रखे, कोई नमाजें नहीं पढ़ी, जहां जैसे ईमान लाए वैसे के वैसे शहादत नसीब हुई, वैसे के वैसे जन्नत में पहुंच गए। सुभान अल्लाह, ऐसे कुछ सहाबियों के साथ मामलात हुए थे। तो यहाँ पर अल्लाह सुभान व तआला बता रहे हैं कि जब अल्लाह के लिए लोग अपने सर को झुका देते हैं, अल्लाह उनको कैसे कैसे दर्जों पर फाइज कर देता है। ये भी नहीं कि मारे मतलब अपनी तबई मौत मरे, अल्लाह सुबहान व तआला ने शहादत का जाम चखा दिया और अल्लाह सुबहान व तआला के पास फौरन पहुंच गए और उनके दिल इस बात पर पुख्ता हो गए कि बिल आखिर मुलाकात तो अल्लाह ही से करनी है। और जितनी जल्दी, देखें जब इंसान को ये यकीन हो जाता है ना कि अल्लाह सुबहान व तआला से मुलाकात करनी है, तो उसको उस चीज की खुशी होने लगती है और फिर वो अमल पैरा होने लगता है, और फिर जब अमल करने लगता है तो फिर उसका दिल मुतमईन हो जाता है कि मैं जब भी मिलूंगा कुछ ना कुछ खैर लेकर ही मिलूंगा, अल्लाह सुबहान व तआला के सामने मुझे रुसवाई के से सर नहीं झुकाना पड़ेगा, तो अमल के मैदान में मेरे पास कुछ तो है। तो ये मामला उन लोगों का था कि वो खुश हो गए, मजीद खुश होने लगे कि और जल्दी मुलाकात, यानी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जिसने हमें अभी इस्लाम से बशर्फे इस्लाम किया है तो हम फौरन उससे क्या करेंगे, मुलाकात करेंगे। तो जिस बात पर तू हमसे इंतकाम लेना चाहता है वो इसके सिवा कुछ नहीं है कि हमारे रब की निशानियां जब हमारे सामने आ गई तो हमने उन्हें मान लिया। ए रब हम पर सब्र का फैजान कर और हमें दुनिया से उठा तो इस हाल में कि हम तेरे फरमा बरदार हों। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करते रहना चाहिए कि अल्लाह हमें ईमान पर जिंदगी दे और इस्लाम पर मौत अता फरमा। यानी उन्होंने क्या कहा कि अल्लाह अल्लाह तेरा शुक्र है, अब अगर ये लोग हम पर क्या करें। देखिए क्या होता है कि इंसान के बहुत ज्यादा ऐसा मुमकिन हो सकता है कि जब इंसान के ऊपर किसी किस्म की अजियत या परेशानी या किसी किस्म की आजमाइश आती है तो वो पलट जाए, जिस चीज पर वो जमा हुआ था, जिस ईमान पर वो जमा हुआ था, वो उससे रूगर्दानी कर जाए या उससे पलट जाए। तो उन्होंने पहले ही दुआ कर ली कि या रब अब ये हमें क्या करने वाला है,
हमारी हमारे हाथ पैरों को काटेगा, हमको टॉर्चर करेगा, फिजिकल टॉर्चर करेगा, इमोशनल टॉर्चर करेगा, तो ऐसा ना हो कि हम पलट जाएं और हम फिर से दुनिया की तरफ आ जाएं और तुझे छोड़ दें। तो पहले ही तो हमें सब्र पर क्या कर दे, जमा दे, हमें पुख्ता कर दे, ताकि ऐसा ना हो कि हम उसके अजाब देकर तेरी तरफ से मुर्तद हो जाएं, फिर जाएं। तो उन्होंने कहा कि या रब, जब तू हम पर आजमाइश डाल रहा है तो उससे पहले ही हमें क्या कर दे, हम पर सब्र डाल दे ताकि हम पलटे नहीं। फिर ऑन से उसकी कौम के सरदारों ने कहा, क्या तू मूसा अलैहिस्सलाम और उसकी कौम को यूं ही छोड़ देगा कि मुल्क में फसाद फैलाएं और वो तेरी और तेरे माबूदों की बंदगी छोड़ बैठे? फिरौन ने जवाब दिया, मैं उनके बेटों को कत्ल कराऊंगा और उनकी औरतों को जीता रहने दूंगा, हमारे इक्तदार की गिरफ्त उन पर मजबूत है। मूसा अलैहिस्सलाम, ये मौका दो बार ऐसा हुआ, एक मरतबा जब मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे उस दौर में भी ये हुआ था। इनका यही तरीका हुआ करता था कि जब किसी कौम से खतरा होने लगता था तो फिर उसके मर्दों को कत्ल करवा देते थे। तो इन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश पर भी किसी नजूमी ने बता दिया था या उसने फिरौन ने ख्वाब देखा था कि तुम्हारा तख्ता पलट देगा को एक बच्चा आकर, तो इसने लड़कों को कत्ल करवाना शुरू कर दिया था। अब चूंकि इनको ये पता चल गया मूसा अलैहिस्सलाम एक नया दीन लेकर आए हैं जिसमें एक अल्लाह को मानने की बात हो रही है, ये सब सूरज की परस्तिश किया करते थे ना, सन वर्शिपर थे, तो इन लोगों ने क्या कहा कि हमारे दीन से बदजन किया जा रहा है लोगों को और नए दीन की तरफ बुलाया जा रहा है, तो क्या करेंगे हम, अब इनको कत्ल करना शुरू कर देंगे। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, अल्लाह से मदद मांगो और सब्र करो, जमीन अल्लाह की है, अपने बंदों में से जिसे जिसको चाहता है उसका वारिस बना देता है और आखिर कामयाबी उन्हीं के लिए है जो इससे डरते हुए काम करते हैं। यानी ये हो सकता है कि अल्लाह सुबहान व तआला जिस जमीन पर अभी फिरौन अपनी बादशाही कर रहा है, एक वक्त ऐसा आएगा कि अगर हम अल्लाह की हिदायत पर जम जाए तो अल्लाह हमें इस जमीन का क्या बना दे, हमें इस जमीन की सरपरस्ती दे दे। इसकी कौम के लोगों ने कहा, तेरे आने से पहले भी हम सताए जाते थे और अब तेरे आने पर भी सताए जा रहे हैं। इसने जवाब दिया, करीब है वो वक्त कि तुम्हारा रब तुम्हारे दुश्मन को हलाक कर दे और तुमको जमीन में खलीफा बनाए, फिर देखे कि तुम कैसे अमल करते हो। ये इनके, ये जो बनी इसराइल, इनकी सरकशी देखें, यानी इन्होंने क्या कहा, ये इस बात पर खुश नहीं हो रहे कि मूसा अलैहिस्सलाम हमें आजाद करवाने के लिए आए हैं, मूसा अलैहिस्सलाम हमारे पास सही शरीयत लेकर आए, क्या कह रहे हैं कि तुमने क्या हमारे लिए कर दिया, पहले भी हमें सताया जा रहा था, अब तुम्हारे आने के बाद हमें कत्ल किया जाने लगा, तुम्हारे नाम पे तो मजीद हमारे ऊपर क्या आने लगी, आफतें आने लगी। तो यानी ये हर दौर में रवैया रहा है कि नबियों को नऊज़ बिल्ला क्या माना जाने लगा था हर कौम में। जैसे हम आगे भी देखेंगे कि उन्होंने कहा था शायद लूत अलैहिस्सलाम की या शोएब अलैहिस्सलाम की कौम के लोगों ने कहा कि हम तो तुम्हें नहूसत जानते हैं, नऊज़ बिल्ला, हालांकि सारी बरकतों के जरिए तो नबी होते हैं। तो उन्होंने नबियों को क्या, नबियों से बदशगुनी लेना शुरू कर दी थी। हमने फिरौन के लोगों को कई साल तक कहत और पैदावार की कमी में मुब्तला रखा कि शायद इनको होश आए। अभी अल्लाह ने फरमाया था ना कि अजाब देने से पहले पहले अल्लाह सुबहाना ताला छोटे छोटे जड़ छोटे छोटे झटके देते रहते हैं ताकि लोग क्या हो जाएं, ऑफ ट्रैक ना हो, अल्लाह की तरफ रुजू कर जाएं। मगर उनका हाल ये था कि जब अच्छा जमाना आता तो कहते कि हम इसी के मुस्तहिक हैं, और जब बुरा जमाना आता तो मूसा अलैहिस्सलाम और इसके साथियों को अपने लिए फाले बद ठहराते थे, हालांकि दर हकीकत इनके फाले बद तो अल्लाह के पास थी मगर इनमें से अक्सर बे इल्म थे। यानी अल्लाह सुबहान तआला ने वही बात कह दी, फाले बद यानी बुरा जानते थे, इनकी वजह से सारी नहुसत तैयारी। ऐसे ही मुशरिकाने मक्का ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा था, जो हमने पिछली सूरों में पढ़ा, कि जो भी खैर मिलती है वो अल्लाह की तरफ से है और जो भी बुराई आ रही है आपकी तरफ से, आप जब से आए हैं तब से हमें कभी कोई मारका, कभी कुछ जंग, कभी कुछ हमारे ऊपर मुसीबत आ जाती है, कभी कहत आ जाता है, कभी कुछ करना पड़ जाता है, तो इन्होंने नबियों की तरफ इस चीज को मंसूब कर दिया था। हालांकि अल्लाह ने फरमा दिया था कि जो भी बुराइयां तुम पर आती हैं, जो भी आजमाइशें तुम पे आती हैं, तुम्हारी अपनी हाथों की कमाई हुई होती हैं। यानी जब इंसान गुनाहों में मुब्तला होता है तो अल्लाह सुबहान व तआला क्या करते हैं, उनको झिंझोड़ने के लिए उनके ऊपर आजमाइशें लेकर आते हैं ताकि ये पलट आए। उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि तू हमें मशहूर करने के लिए, यानी कि तू हम पर जादू करने के लिए ख्वाह कोई निशानी ले आए, हम तो तेरी बात मानने वाले नहीं हैं, आखिरकार हमने उन पर तूफान भेजा, टिड्डी दल छोड़े, सुरसुरियां फैलाई, मेंढक निकाले और खून बरसाया, ये सब निशानियां अलग अलग करके दिखाई, मगर वो सरकशी किए
चले गए और वो बड़े ही मुजरिम लोग हैं। यहाँ पे टाइम लैप्स करके बताया जा रहा है, यानी कि इसके दरमियान वक्फा वक्फा था, फौरन फौरन नहीं हुआ था। ये अल्लाह सुबहान व तआला ने हमें कटिंग द लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट करके अल्लाह सुबहान व तआला ने यहाँ पर बता दिया कि इनके ऊपर इतने सारे अजाब पे दर पे आते रहे। फिर ये जैसे अजाब आता, मूसा अलैहि सलाम के पास आते, हमसे अजाब दूर कर दो, अजाब दूर हो जाता, फिर सरकशी करते, फिर अल्लाह अजाब में पकड़ता, फिर इस तरीके से लगातार इतने सारे अजाब आए कि ये लोग बार बार उसी चीज में मुब्तला रहे। यानी एक इंसान, उसको क्या चाहिए कि जब एक मर्तबा उसे कहीं से धोखा मिला है या एक तरीके से किसी तरह से उसको आजमाया गया है, तो वो फिर उसी चीज को दोबारा ना पलटाए, उसी चीज को ना दोबारा दोहराए। ये लोग क्या करते थे कि अल्लाह सुबहान तआला अजाब में मुब्तला करता, जैसे ही खुशहाली देता, फिर से अल्लाह से क्या होते, फिर जाते थे। तो ये रवैया मोमिन का नहीं होना चाहिए। मोमिन एक सुराख से दो बार डसा नहीं जाता। एक मरतबा अगर उसे पता चल जाता है कि ये गलत हुआ मेरे साथ, अब वो क्या करता है, अपने मामलात को सुधारने की कोशिश करता है। तो ये लोग क्या कर रहे थे, बार बार सरकशी से इसरार के साथ उस गुनाह पर जम गए थे कि हम नहीं मानेंगे तो नहीं मानेंगे। जब कभी उन पर बला नाजिल होती हो जाती तो कहते थे, ए मूसा अलैहि सलाम, तुझे अपने रब की तरफ से जो मनसब हासिल है उसकी बिना पर हमारे हक में दुआ कर। अगर अब के तू हम पर से ये बला टलवा दे तो हम तेरी बात मान लेंगे और बनी इसराइल को तेरे साथ भेज देंगे, मगर जब हम उन पर से अपना अजाब एक वक्त मुकर्रर तक के लिए, जिसको वो बहरहाल पहुंचने वाले थे, हटा लेते तो वो यकायक अपने अहद से फिर जाते, यानी कि फिर से सरकशी करने लगते, तब हमने उनसे इंतकाम लिया और उन्हें समंदर में गर्क कर दिया, क्योंकि उन्होंने हमारी निशानियों को झुठला दिया था और इनसे बेपरवाह हो गए थे। मूसा अलैहि सलाम के मुतालिक आता है, उन्हें 9 निशानियां दी गई थी, एक असा, यद बैजा, फिर ये लगातार ये जो 7 एक के बाद एक जो अजाब थे वो दिए गए उनकी कौम के ऊपर, फिरौनियों के ऊपर। तो अल्लाह सुबहान व तआला ने बताया, इतनी सारे मोजज़ात, इतनी सारी निशानियां देखने के बावजूद भी अगर इंसान हिदायत की तरफ ना अपने आप को लेकर आए तो किस कदर उसका दिल सख्त है। तो अल्लाह फिर क्या करता है, ऐसे सख्त दिलों पर क्या कर ले आता है, अजाब ले आता है। ये छोटे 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 अजाब दिखाने के बाद, मोजज़ात दिखाने के बाद अल्लाह ने क्या किया, पूरी तरह से इनको गर्क कर दिया, पूरी तरह से इनको अजाब में पकड़ लिया। और उनकी जगह हमने उन लोगों को जो कमजोर बनाकर रखे गए थे, यानी कि बनी इसराइल जिनको गुलाम बनाकर रखा गया था, उस सरजमीन के मशरिक और मगरिब का वारिस बना दिया। सिर्फ मशरिक मगरिब का, यानी कि उसकी हर सिमत का, उस मिस्र जमीन का वारिस बना दिया, जिसे हमने बरकतों से माला माल किया था। इस तरह बनी इसराइल के हक में तेरे रब का वादा खैर पूरा हुआ, क्योंकि उन्होंने सब्र से काम लिया था और फिरौन और उसकी कौम का वो सब कुछ बर्बाद कर दिया गया जो वो बनाते और चढ़ाते थे। यानी जो भी बातें थी उनकी, वो सारी चीजें, चाहे उनके माल हो, चाहे उनकी चीजें हों, हर चीज को उन्होंने क्या कर, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पानी में गर्क कर दिया, इनको नेस्त नाबूद कर दिया। बनी इसराइल को हमने समंदर से गुजार दिया, फिर वो चले और रास्ते में एक ऐसी कौम पर उनका गुजर हुआ। अब ये बताया जा रहा है, फिरौन से जब निजात मिली और ये सारे लोग आजाद हो गए, मूसा अलैहि सलाम ने जो रेड सी थी उसको पार कर लिया। पार करने के बाद मूसा अलैहि सलाम अब समंदर के किनारे पहुंच गए और फिरौनी पीछे से गर्क हो गए। अल्लाह सुबहान व तआला ने समंदर को फिर से मिला दिया और सारे फिरौनी गर्क हो गए। अब जैसे ही यहाँ पर पहुंचे हैं, कहाँ पर पहुंचे हैं, समंदर के किनारे पर, तो ये लोग देख रहे थे कि एक कौम जो है वो क्या कर रही है, बुतों की परस्तिश कर रही है, किसी दरख्त की या जो भी चीज थी उसकी पूजा कर रही है। तो इन्होंने क्या कहा, अपने मूसा अलैहि सलाम से क्या मुतालबा किया कि जो अपने चंद बुतों के गर्वेदा बनी हुई थी, कहने लगे, ए मूसा अलैहि सलाम, हमारे लिए भी कोई ऐसा माबूद बना दे जैसे इन लोगों के माबूद हैं। मूसा अलैहि सलाम ने कहा, तुम लोग बड़ी नादानी की बातें करते हो। यानी
किस कदर गुलामी रच बस चुकी थी इनके अंदर कि अब भी गुलामी। अल्लाह ने सरबुलंद किया, अल्लाह सुबहानहु ताला ने फतेह दी, अल्लाह सुबहानहु ताला ने आजाद किया, अब फिर से क्या कह रहे हैं, हमें फिर से ऐसा कर दिया जाए, बुतों का गुलाम बना दिया जाए। गुलामी की जिंदगी चाहिए थी क्योंकि मेंटेलिटी वही हो गई थी, स्लेव मेंटेलिटी हो गई थी। ये लोग जिस तरीके की पैरवी कर रहे हैं वो तो बर्बाद होने वाला है, और जो अमल वो कर रहे हैं वो सरासर बातिल है। और फिर ये लोग अपने आकाओं को देखते थे बुतों की, यानी कि सूरज की पूजा करते थे, और फिर दरिया के किनारे पर ऐसे देख लिया बुतों की पूजा करते हुए, तो इन्होंने कहा कि हमें क्या चाहिए, एक दिखने वाला खुदा चाहिए, जो हम जिसको हम देखें, उसको पूजें, उसको प्यार करें, उनको चूमें, ऐसा कोई खुदा होना चाहिए जिसकी हम क्या करें, इबादत कर सके। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये शिर्क की बात है, और ये ऐसे लोग जो शिर्क करते हैं वो बर्बाद होने वाले हैं। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या मैं अल्लाह के सिवा कोई और माबूद तुम्हारे लिए तलाश करूं, हालांकि वो अल्लाह ही है जिसने तुम्हें दुनिया भर की कौमों पर फजीलत बख्शी है, यानी तुम्हें सरबुलंद कर दिया, तुम्हें सारी उम्मतों पर फजीलत दे दी, फौकियत दे दी। और अल्लाह ताला फरमाता है कि वो वक्त याद करो जब हमने फिरौन वालों से तुम्हें निजात दी, जिनका हाल ये था कि तुम्हें सख्त आजाब में मुब्तला रखते थे, तुम्हारे बेटों को कत्ल करते थे और तुम्हारी औरतों को जिंदा रहने देते थे, और इसमें तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारी बड़ी आजमाइश थी। लड़कों को इसलिए कत्ल करते थे कि कल को ये सर उठाकर हमारे खिलाफ ना खड़े हो जाए, हमारा तख्ता ना पलट दें। औरतों को इसलिए जिंदा रखते थे कि अगर हम औरतों को भी मार देंगे तो हमारी गुलामी कौन करेगा, हमारे जो छुटमुट काम है वो कौन करेगा, ये सारे कामों के लिए तो हमने इन्हीं लोगों को गुलाम बना रखा है। तो इस तरीके का इनका रवैया था बनी इसराइल के साथ। हमने मूसा अलैहि सलाम को 30 शबो रोज के लिए कोह सीना पर तलब किया, और बाद में 10 दिन का और इजाफा कर दिया। इस तरह उसके रब की मुकर्रर करदा मुद्दत पूरे 40 दिन की हो गई। मूसा अलैहि सलाम ने चलते हुए अपने अब देखें यहाँ पर अल्लाह सुबहान तआला ने बताया कि मूसा अलैहि सलाम को हमने 40 दिन के लिए बुलाया, 30 पहले फिर 40 एक्सटेंड करके कर दिया। तो ये क्यों दिन क्यों मुकरर किया? अल्लाह रब्बुल इज्जत तो कादिर था ना कि एक यज्ञ बारगी में क्या दे दिया जाए, पूरी तौरात को दे दिया जाए, पूरा तौरात एक मर्तबा में क्यों नहीं दे दिया गया? क्योंकि अल्लाह सुब्हानहु तआला बताना चाहते हैं यहाँ पर कि ये जो अल्लाह की किताबें हैं उनके लिए वक्त दरकार है, तुम अपने वक्तों को लगाओ और अल्लाह सुब्हानहु तआला की किताब को वक्त दो, जिस कदर तुम इसको वक्त दोगे उस कदर तुम्हारे अंदर ये रचेगी बसेगी, और तुम पर इस पर अमल करना क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो कुरान दिया गया वो यकबारगी में पहले आसमान पर आ चुका था कदर की रात में, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक बार में नहीं दिया गया। क्यों? क्योंकि 23 साल का अरसा इसलिए लगाया ताकि एक एक बात पर अमल किया जाए, उसको अपने अंदर क्या कर लिया जाए, इम्बाइब कर लिया जाए। तो ये अल्लाह सुब्हानहु ताला ने ये अरसा इसलिए रखा ताकि बता दिया जाए कि तुम्हें कुरान को अपनी किताब को वक्त देना होगा। तो हम कोशिश करें जितना भी हमारा फारिग वक्त होता है हम इसको रील्स देखने में या ऐसी चीजों में सर्फ ना कर दे, जिस कदर हम इस कुरान को वक्त देंगे उस कदर ये कुरान हमारी जिंदगियों को सवार देगा। तो यहाँ पर वक्त दरकार है हमारा। फिर अल्लाह सुबहानहु ताला फरमाते हैं कि मूसा अलैहि सलाम ने चलते हुए जब अल्लाह ने बुलाया तौरात देने के लिए तो मूसा अलैहि सलाम ने क्या किया, डेलीगेशन किया। क्या? मूसा अलैहि सलाम ने चलते हुए अपने भाई हारून से कहा कि मेरे पीछे तुम मेरी कौम में मेरी जानशीनी करना और ठीक काम करते रहना और बिगाड़ पैदा करने वालों के तरीके पर ना चलना। यानी एक बंदा जो एक बुलंद काम कर सकता है, जो ऐसे काम कर सकता है जिससे ज्यादा लोगों को फायदा हो रहा है, तो ये जो छोटे मोटे काम होते हैं वो दूसरों को डेलीगेट कर दे, दूसरों को दे दे। यानी कि मूसा अलैहि सलाम ने क्या किया, अपने काम को कि भाई ये उम्मत को, ये जो कौम है इसकी जरा देखभाल करने के लिए हारून अलैहि सलाम को छोड़कर चले गए और खुद बड़े काम के लिए, बड़े मकसद के लिए चले गए। तो हमने भी अगर देखें छोटे मोटे काम है जो आपके बच्चे कर सकते हैं, जो आपकी मेड कर सकती है, तो आप उनको दे दें और अपना ज्यादातर वक्त किसमें लगाएं, कुरान में लगाएं, अपना ज्यादातर वक्त शरीयत को सीखने में लगाएं, अपना ज्यादातर वक्त दीन को अपने अंदर उसकी तालीम को हासिल करने में लगाएं। देखें उससे क्या होता है कि आप वो काम जो मेड को दे रहे हैं उसके जरिए से उसकी भी रोजी रोटी चल जाती है और आपके भी काम हो रहे हैं। जहां पर हम सबके लिए नहीं कह रहे हैं, जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं वो इस तरह से करें और अपने वक्त को जहां तक हो सके समेट कर इस कुरान की तरफ ले आए। और जो काम
ऐसे हैं जो दूसरे कर सकते हैं उनको डेलीगेट करते हैं। ठीक है, पॉजिटिव डेलीगेशन की बात हो रही है, थोपने की बात नहीं हो रही है कि जहां पर आपकी जरूरत है आप ही उस काम को कर सकते हैं तो आप क्या करें, नहीं नहीं मैं तो कुरान सीखने जा रही हूँ और मेरा काम कोई और कर लेगा, और चाहे वो सारा दिन वो काम पड़ा रहे, ऐसा नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर मूसा अलैहिस्सलाम ने हारून अलैहिस्सलाम को डेलीगेट कर दिया काम और चले गए। अब क्या होता है कि जब वो हमारे मुकर्रर किए हुए वक्त पर पहुंचा और इसके रब ने उससे कलाम किया तो उसने इल्तिजा की कि ए रब मुझे याराए नजर दे के मैं तुझे देखूं। अल्लाह रब्बुल इज्जत से क्या कह रहे हैं, जब अल्लाह को देखें, अल्लाह सुभान व तआला ने उनसे कलाम किया, उनसे बात की, और जब आवाज इतनी प्यारी होगी, अल्लाह सुभान व तआला ने जब मूसा अलैहि सलाम से बात की थी, दाऊद अलैहि सलाम का मामला ये आता है कि दाऊद अलैहि सलाम जब कलाम करते थे, जब पढ़ते थे कुरान, जब जबूर पढ़ते थे, उनकी आवाज से क्या होते थे, सारे परिंदे उनके साथ क्या करते थे, पढ़ा करते थे, जो पहाड़ होते थे वो उनके साथ कलाम पढ़ते थे, कलाम जबूर पढ़ा करते थे। जब अल्लाह सुबहान तआला की आवाज को मूसा अलैहि सलाम ने सुना होगा तो किस कदर इश्तियाक पैदा हुआ होगा मूसा अलैहि सलाम के दिल में कि अब आवाज सुनी है, अब मुझे क्या करना है, अल्लाह रब्बुल इज्जत को देखना है, क्योंकि मैं इस कदर मुतासिर हुआ हूँ, मेरा इस कदर जो रूह है तरोताजा हुई है, सुकून उसके अंदर बरपा हुआ है कि अब मुझे तो अपने रब को देखना ही है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से कह रहे हैं कि या रब अब मुझे तुझे देखना है, और जिद कर गए कि मुझे देखना ही है। फरमाया तू मुझे नहीं देख सकता, लन तरानी, जरा सामने के पहाड़ की तरफ देख, अगर वो अपनी जगह कायम रह जाए तो अलबत्ता तू मुझे देख सकेगा। चुनाचा इसके रब ने जब पहाड़ पर तजल्ली की तो उसे रेजा रेजा कर दिया और मूसा अलैहिस्सलाम गश खाकर गिर पड़े। जब होश आया तो बोले, पाक है तेरी जात, मैं तेरे हुजूर तौबा करता हूँ और सबसे पहला ईमान लाने वाला हूँ, ईमान लाने वाला मैं ही हूँ। यानी कि अल्लाह सुबहान तआला ने बता दिया कि अल्लाह सुबहान तआला जो जिस जो उसकी तजल्लियात हैं जो, और अल्लाह सुबहान तआला ने सारी तजल्ली नहीं दिखाई थी, पूरा अपने आप को ओपन नहीं किया था। कहा जाता है 70 में से कुछ एक तजल्ली अल्लाह सुबहान तआला ने उस तूर पहाड़ की तरफ डाली थी और वो रेजा रेजा होकर रह गया। तो सोचे हमारे रब की क्या शान होगी। तो हमें भी इश्तियाक है ना, हम भी चाहते हैं ना कि अल्लाह रब्बुल इज्जत को देखें और उससे बात करें, तो वो काम करें जिस वक्त जब हम मुलाकात करें अल्लाह सुबहान तआला से तो वो भी हमसे राजी हो और हम भी उनसे राजी हो। ऐसा ना हो कि अल्लाह उन सफों में खड़ा कर दे कि ना अल्लाह सुबहान तआला अपना दीदार दे अपने उन बंदों को, ना फरमानों को, और ना ही उनसे बात करे, कलाम तक के लिए हम महरूम हो जाए। तो अल्लाह का अगर हम कलाम चाहते हैं, अल्लाह के से अगर बातें करना चाहते हैं, उसे देखना चाहते हैं, तो अपने आमाल में क्या करें, कोशिशें करें कि अल्लाह सुबहान तआला से हमने मुलाकात करना है। उस मुलाकात को, उस आखिरत के दिन को अपने जहनों पर क्या रखें, सवार रखा करें, ताकि हमारे आमाल भी दुरुस्त रहें और हम जो है अल्लाह सुबहान तआला से मुलाकात का इश्तियाक भी हमारे अंदर जिंदा रहे। क्योंकि अल्लाह ने फरमाया जो मुझसे मुलाकात करना चाहता है मैं उससे मुलाकात करना चाहता हूँ। कितनी प्यारी बात है ना कि वो जो हाईएस्ट अथॉरिटी है, जो सुप्रीम अथॉरिटी है दुनिया में, अगर पता चल जाए ना कि इस जगह का जो ये मेयर है या इस जगह का जो बड़ा ओहदे पर फायज शख्स है वो हमसे मुलाकात करना चाहता हूँ, हमारे तो जमीन पर पैर नहीं रहते, और अगर अल्लाह सुबहान तआला हमसे मुलाकात करने के लिए कहे कि मैं तुमसे मुलाकात करना चाहता हूँ तो क्या हमारा बनेगा। तो किस कदर हम मतलब हमारा मतलब यहाँ एक्सप्लेन ही नहीं किया जा सकता कि अल्लाह सुबहान तआला हमसे मुलाकात करना चाहे। तो यहाँ पर अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया कि जब बंदा इस पर क्या हो जाता है, अल्लाह की मुलाकात पर अपने आप को क्या कर लेता है, ठहरा लेता है, जमा लेता है, उसको सबात आ जाता है, तो फिर उसका ईमान क्या हो जाता है, पुख्ता हो जाता है। जैसे मूसा अलैहि सलाम ने क्या कहा, मैं सबसे पहले तुझ पर ईमान लाता हूँ, कोई लाए ना लाए, सारी दुनिया तेरी इनकारी हो, मैं तेरा क्या हूँ, फरमा बरदार हूँ, मैं तुझ पर ईमान लाने वाला हूँ। फरमाया ए मूसा मैंने तमाम लोगों पर तरजीह देकर तुझे मुंतखब किया कि मेरे पैगम्बरी के तू मेरी पैगम्बरी करे और मुझसे हम कलाम हो, बस जो कुछ मैं तुझे दूं उसे ले और शुक्र बजा ला। अल्लाह रब्बुल इज्जत, पता है हमसे हम कलाम होता है,
हर रोज जब हम नमाज में सूरह फातिहा पढ़ते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत हर आयत के बाद हमसे कलाम करता है, बात करता है, और ये कुरान करीम भी अल्लाह सुबहान तआला की बातें हैं जो हमसे वो कर रहा होता है। तो जब भी हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब मुझे ऐसा लगता था, जब जब भी मुझे ऐसा लगता है कि मैं क्या करूं, अल्लाह से बातें करूं, तो मैं नमाज के लिए खड़े हो जाया करता हूं। और जब मुझे ऐसा लगता है अल्लाह मुझसे बातें करने लगे, अल्लाह मुझसे हम कलाम हो जाए, तो मैं क्या करता हूँ, कुरान करीम पढ़ने लगता हूँ। तो यहाँ पर हमें भी अगर अल्लाह से बातें करनी है तो दुनिया में तो कम अज कम हम कुरान के जरिए से अल्लाह से बातें कर सकते हैं और नमाज के जरिए से। फरमाया, ए मूसा तुमको हमने तरजीह दी है। देखें, हमें भी अल्लाह सुबहान तआला ने तरजीह दी है। कितने शुक्र का मकाम है कि अभी इस वक्त पर हम सो भी रहे हो सकते थे अपने घरों में, क्योंकि हमने रोजा रखा हुआ है। अक्सरियत क्या करती है, रोजा रख लिया तो गशी तारी हो जाती है, सोते रहते हैं। यहाँ पर अल्लाह सुबहान तआला ने कुरान करीम की इल्म के लिए, दर्स कुरान के लिए, यहाँ पर फैमुल कुरान के लिए आपको जमा कर दिया। तो ये अल्लाह ने तरजीह दी ना हमें, दूसरे लोगों पर हमें फोकियत देकर यहाँ पर बिठा दिया। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत शुक्र करने का मकाम है। अल्लाह सुबहान तआला जब भी आपको किसी और पर तरजीह दे तो उस पर गुरूर नहीं करने का मकाम होता है, उस पर अल्लाह से शुक्र अदा करने का मकाम होता है कि या रब तूने इतने सारे लोगों में मुझे चुना, मैं जो कि कुछ वक़्त नहीं रखती, मेरी क्या औकात है, अल्लाह सुबहान तआला ने इतने लोगों को सोते हुए रखा और मुझ पर एहसान किया कि मैं अल्लाह के कलाम को पढ़ रही हूँ, उसको सुन रही हूँ, उससे फायदा उठा रही हूँ। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के आगे सज्दे शुक्र करें, अल्लाह रब्बुल इज्जत से थैंक यू कहें, अल्लाह रब्बुल इज्जत से कहें अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली नेमतिन, या रब ये जो नेमत तूने मुझे दी है मैं उस पर क्या हूँ तेरी शुक्रगुजार हूँ कि तूने मुझे अपने कुरान के इल्म के लिए चुना है, मुझे बाहर निकाला, मुझे ये तौफीक दी कि मैं जो अपने जो सोर्सेज हैं, ये जो मोबाइल है, जो इंटरनेट है, जो सर्विसेज हैं, मैं तेरी राह में लगा रही हूँ। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का एहसान है और ये तौफीक किसी बंदे की खुद से नहीं होती है। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत जब किसी को तरजीह देता है, जब किसी को फौकियत देता है, जब किसी को तौफीक देता है, तभी ये मुमकिन है। बंदे के अपने अपने उसमें कमाल नहीं होता, ये अल्लाह की तौफीक का कमाल होता है। तो अल्लाह से हमेशा इस चीज की तौफीक मांगते रहें कि या रब जो भी सोर्सेस तूने मुझे अता किए हैं, जो भी चीजें तूने मुझे दी हैं, जो भी सर्विसेस मुझे तूने अता की हैं, जो भी आसानियां तूने मुझे फराहम की हैं, वो मैं तेरी राह में इस्तेमाल कर सकूं। इसके बाद हमने मूसा अलैहिस्सलाम को हर शोबे जिंदगी के मुतालिक नसीहत और हर पहलू के मुतालिक वाज़े हिदायत तख्तियों पर लिख कर दे दी। हमें भी अता कर दिया गया कुरान करीम। जब हम खोलते हैं, आप देख रहे हैं ना, इस कुरान करीम में हर पहलू में अल्लाह सुबहान तआला ने हर शोबे जिंदगी के मुतालिक बयान किया है। आप देख लें कि हम जब हमने सूरह बकरा पढ़ी थी, अल्लाह ने उसमें ब्लूप्रिंट दे दिया था, एक तरीके से जैसे ब्लूप्रिंट मिलता है एग्जाम से पहले, जस्ट मिल जाता है, अल्लाह ने बता दिया, देखो तुम्हारी मुआशरत, देखो तुम्हारे मामला, देखो तुम्हारे घर का मामला कैसा हो, तुम्हारे सोशल सोशल कॉन्टेक्ट कैसे होना चाहिए, तुम किन लोगों को दोस्त बनाओगे, किन लोगों के साथ उठोगे बैठोगे, कैसे गुफ्तगू करोगे, किस तरह से लोगों के साथ रहोगे, किस तरह से इबादतें करोगे, किस तरह से अपने मामलात और मुआशरात को करोगे, जब तुम खरीदो फरोख कर रहे होगे तो तुम्हें क्या मामलात करने होंगे, जब तुम शादी ब्याह कर रहे होगे तो किस तरह से करना होगा, जब तुम तलाक ले रहे होगे तो कैसे मामलात होंगे, अगर तुम किसी को सजा देने वाले हो तो कैसे मामलात, अगर किसी से कोई गुनाह हो जाए तो क्या मामलात होने, क्या चीज है जो इस कुरान करीम में नहीं है। अल्लाह सुबहान तआला फरमा रहे हैं कि तौरात में हर किस्म की चीज हमने नाजिल कर दी थी, और कुरान करीम तो टाइमलेस है, इसमें तो हर जिंदगी के हर मसले का अल्लाह सुबहान तआला ने क्या रख दिया है, सोल्यूशन रख दिया है। और इससे कहा, इन हिदायत को, यानी मूसा अलैहि सलाम से कहा, इन हिदायत को मजबूत हाथों से संभाल और अपनी कौम को हुक्म दे कि इनके बेहतर मफहूम की पैरवी करें, अनकरीब मैं तुम्हें फासिकों के घर दिखाऊंगा, मैं अपनी निशानियों से उन लोगों की निगाहें फेर दूंगा जो बगैर किसी हक के जमीन में बड़े बनते हैं, वो ख्वाह कोई निशानी देख लें कभी इस पर ईमान ना लाएंगे, अगर सीधा रास्ता उनके सामने आए तो उसे इख्तियार ना करेंगे, और अगर टेढ़ा रास्ता नजर आए तो इस पर चल पड़ेंगे, इसलिए कि उन्होंने हमारी निशानियों को झुठलाया और इनसे बेपरवाही करते हैं। यानी अल्लाह सुबहान तआला ने फरमा दिया उन लोगों में से ना हो जाना जिनको टेढ़े रास्ते पसंद है और सीधे रास्ते उन्हें बुरे लगते हैं। क्यों? क्योंकि सीधे रास्ते में मशक्कतें होती हैं, तकलीफें होती हैं, तो बुरे लगते हैं, और जो टेढ़े रास्ते होते हैं उनके अंदर वो मुजयन होते हैं, खूबसूरत होते हैं,
हमें हमारे दिल को अट्रैक करते हैं, हमारी रूह को अट्रैक करते हैं, नफ्स को अट्रैक कर, रूह को नहीं बेसिकली नफ्स को अट्रैक कर रहे होते हैं। रूह का मामला आसमानी है तो रूह को वही चीजें अट्रैक करती हैं जो कि खैर वाली होती हैं, जो आसमानी होती हैं। तो यहाँ पर नफ्स को अट्रैक करने वाली जो चीजें होती हैं वो क्या है, इंसान को भली मालूम होती है और उसकी तरफ जल्दी से बढ़ जाता है बनिस्बत दूसरी चीजों के। अगर आप किसी को कहेंगे ना जरा शॉपिंग चलें, अभी रमजान ईद आने वाली है, तो वो आपके साथ उठ लेंगे, चले जाएंगे। लेकिन अगर आप कहें ना चलें दरस कुरान में चलें, यहाँ पर कुरान पढ़ाया जा रहा है वहां पर चलें, नहीं नहीं मेरा ये काम है, नहीं नहीं मेरे बच्चों अभी स्कूल से आने वाले हैं, नहीं नहीं मेरा ये काम रहता है, मैं ये निपटा लूं फिर आ जाऊंगी, फिर कभी चलूंगी आपके साथ, फिर देखते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर करते हैं। मतलब ये मामला बहाने हम कहाँ पर लगा रहे होते हैं, हम समझते हैं ये हमारी जिंदगी की प्रायोरिटीज नहीं है, ये हमारी जिंदगी की तरजीहात नहीं है, ये कर लें तो कर लें, नहीं करते तो नहीं करें, कोई बात नहीं है। हालांकि हमारी जिंदगियों को संवारने वाला, हमारी जिंदगियों को नशो नुमा देने वाली ही ये चीजें हैं जिसको हमने अपने पसे पुश डाल रखा है। तो यहाँ पर क्या फरमाया गया कि वो लोग दुनिया की चीजों पर तो क्या करते हैं, चल पड़ते हैं, लेकिन जब अल्लाह की तरफ बुलाया जाता है उससे फिर जाते हैं। हमारी निशानियों को जिस किसी ने झुठलाया और आखिरत की पेशी का इनकार किया उसके सारे आमाल जाय हो गए, क्या लोग इसके सिवा कुछ और जजा पा सकते हैं कि जैसा करें वैसा भरें। यानी अल्लाह सुबहानहु तआला ने तो ये कानून अदल रख दिया कि जो करके आओगे वैसा ही बीज, जैसा बोया है काटे बोए बबूल के तो आम कहाँ से पाए, तो ऐसा तो नहीं होगा आप बबूल बोते रहें और आपको आम मिलते रहें। अल्लाह ने फरमाया ना फरमानियां करके जिंदगी गुजारोगे वैसा ही तुम्हें अजर मिलेगा, अल्लाह सुबहानहु तआला के फरमा बरदारी में जिंदगी गुजारोगे तो वैसा ही अजर मिलेगा। मूसा अलैहि सलाम के पीछे इसकी कौम के लोगों ने अपने जेवरों से एक बछड़े का पुतला बना लिया जिसमें से बैल की सी आवाजें निकलती थी, क्या उन्हें नजर ना आता था कि वो ना इनसे बोलता है ना किसी मामले में इनकी रहनुमाई करता है, मगर फिर भी उन्होंने उसे माबूद बना लिया और वो सख्त जालिम थे। अच्छा आप देखें इनके पास जेवरात कहाँ से आए, मामला ये हुआ था कि जब मूसा अलैहि सलाम ने बनी इसराइल को कहा कि चलो मतलब हमें यहाँ से रातों रात निकलना है, लाखों की तादाद में लोग थे, लाखों की तादाद में बनी इसराइल मूसा अलैहि सलाम के साथ जाने वाले थे, और क्या पता ये बात पता थी ना कि जैसे ही हम निकलेंगे हमारा पीछा किया जाएगा, फिरौनी हमारे पीछे होंगे। तो आपको पता है कि जब इंसान की इमरजेंसीज होती हैं, जब इंसान किसी हंगामी हालत में होता है तो वो क्या करता है, अपनी वैल्यूएबल्स को ले लेता है, वो चीजें जो कीमती है उनको हाथ में ले लेते हैं। क्या आप ऐसा करते हैं कि चलो चलो ये बर्तन भी उठा लो, ये कुर्सी और ये टेबल ये चेयर ये भी रख लो, जरा सूटकेस भर के कपड़े ले लें, नहीं इंसान क्या लेता है, जो बहुत अहम तरीन चीजें होती हैं, या तो हम अपने कागजात डॉक्यूमेंट्स ले रहे होते हैं या हम अपनी ज्वेलरीज ले रहे होते हैं या मनी जो पैसा है वो ले रहे होते हैं। तो इनके पास भी जो ज्वेलरी थी जो भी जेवरात थे इन्होंने सारे पैक कर लिए थे और फिर मूसा अलैहि सलाम के साथ निकल पड़े थे। फिर जब मूसा अलैहि सलाम को अल्लाह सुबहान तआला ने 40 दिन के लिए बुला लिया, उसके पीछे सामरी नामी एक जादूगर था, उसने क्या किया इनको बहका दिया और क्या कहा मूसा अलैहि सलाम अब चले गए वो वापस नहीं आने वाले, 30 दिन के बजाय 40 दिन हो गए थे, एक्सटेंड हो गया था वक्त, तो इसने गुमराह कर दिया लोगों को और कहा अब वो वापस नहीं आएंगे, तुम क्या करो लाओ जेवरात मुझे दो, मैं इसको मोल्ड करता हूँ और फिर तुम्हारे लिए एक अच्छा सा माबूद बना के देता हूँ जिसके तुम पूजा करना। अब उसने उसको थोड़ा सा टेक्नोलॉजी की नॉलेज थी, उसने क्या किया जो बछड़ा था उसको ऐसे फॉर्म किया, इस तरीके से बनाया कि जब उसके अंदर से हवा जाती थी, जब भी उसके अंदर से एयर का एयर पास होती थी उसके अंदर से आवाजें पैदा होती थी बछड़े की तरह। तो इसने क्या कह दिया कि यही तुम्हारा माबूद है, और सारे के सारे, सारे नहीं मतलब अक्सरियत क्या हो गए उसको मानने लगे और उसकी पूजा करनी शुरू कर दी। बैल किसी आवाज निकलती थी, क्या उन्हें नजर ना आता था कि वो ना इनसे बोलता है ना किसी मामले में इनकी रहनुमाई करता है। तो सिर्फ बैल की आवाज निकल लेना काफी नहीं है ना, अगर वो माबूद होता तो या तो कुछ बोलता भी या उनके सवालों के जवाब भी देता। तो इन्होंने इसी बात को क्या समझ लिया कि भाई यही हमारा खुदा है। फिर जब उनकी उनकी फरेब खुर्दगी का तिलिस्म टूट गया और उन्होंने देख लिया कि दर हकीकत वो गुमराह हो गए हैं, तो कहने लगे
कि अगर हमारे रब ने हम पर रहम ना फरमाया और हमसे दरगुजर ना किया तो हम बर्बाद हो जाएंगे। यानी इसके बाद जब मूसा अलैहिस्सलाम आए और उन्होंने बताया कि तुमने क्या कर दिया, अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ शिर्क कर दिया कि तुमने एक बछड़े की पूजा कर दी, अल्लाह रब्बुल इज्जत के जात के साथ किसी गैरुल्लाह को अपना माबूद बना लिया, तो अल्लाह सुबहान तआला ने जब मूसा अलैहिस्सलाम ने इनको झिंझोड़ा तो इनको अपनी गलती का एहसास हुआ तो अल्लाह सुबहान तआला से फिर तौबा करने लगे। और अगर हमारे रब ने हम पर रहम ना फरमाया और हमसे दरगुजर ना फरमाया तो हम बर्बाद हो जाएंगे। इधर से मूसा अलैहिस्सलाम गुस्से और रंज में भरे हुए अपनी कौम की तरफ पलटे आए। इसने कहा, बहुत बुरी जानशीनी की तुम लोगों ने मेरे बाद, क्या तुमसे इतना सबर ना हुआ कि अपने रब के हुक्म का इंतजार कर लेते और तख्तियां फेंक दी और अपने भाई हारून अलैहिस्सलाम के सर के बाल पकड़कर उसे खींचा। हारून अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरी माँ के बेटे, इन लोगों ने मुझे दबा लिया और करीब था कि मुझे मार डालते, बस दुश्मनों को मुझ पर हंसने का मौका ना दे और इस जालिम गिरोह के साथ मुझे ना शामिल कर। अब देखें यहाँ पर बड़ी हिकमतों की बातें हैं। ये है हारून अलैहिस्सलाम जो कि मूसा अलैहिस्सलाम से 3 साल बड़े हैं, बड़े भाई हैं, अल्लाह सुबहान मतलब उम्र में बड़े हैं लेकिन ओहदे और मनसब के हिसाब से मूसा अलैहिस्सलाम बड़े हैं। मूसा अलैहिस्सलाम को पहले रिसालत मिली और उनसे अल्लाह सुबहान तआला ने मेन काम लेना था, बाद में हारून अलैहिस्सलाम को नबुव्वत दी गई। हारून अलैहिस्सलाम जो थे सपोर्ट कर रहे थे, सिर्फ असिस्ट कर रहे थे मूसा अलैहिस्सलाम को, मेन काम मूसा अलैहिस्सलाम से लेना था, शरीयत भी उनको दी गई। मूसा अलैहिस्सलाम छोटे भाई हैं, हारून अलैहिस्सलाम बड़े भाई हैं, दोनों नबी हैं। मूसा अलैहिस्सलाम इस कदर शदीद गुस्से में आते हैं, और वैसे भी मूसा अलैहिस्सलाम को गुस्सा ज्यादा आया करता था, जब उन्होंने देखा कि मेरे बाद शिर्क में लोग मुब्तला हो गए और इससे बदतरीन कोई गुनाह नहीं है, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या किया, अपने भाई हारून अलैहिस्सलाम के सर के बाल पकड़े, दाढ़ी के बाल पकड़े और उसको झिंझोड़ा। अब देखें वो बड़े थे ना, नबी की क्या होना चाहिए मामला कि वो बड़े भाई का एहतराम करे, लेकिन मामला कुछ और था। यहाँ पर बात शरीयत की थी, यहाँ पर बात शिर्क तक पहुंच चुकी थी, इसीलिए वो गुस्से में आए थे और अपने भाई के बालों को पकड़ लिया था। और हारून अलैहिस्सलाम के अंदर बुजुर्गी थी, सिर्फ बड़ा होना काफी नहीं होता। देखिए एक होता है इंसान उम्र में बड़ा हो और एक इंसान बुजुर्ग हो। बुजुर्गी जरूरी नहीं है कि इंसान को 60, 70, 80 साल की उम्र में आए, एक 20 साल का बच्चा भी 70 साल की उम्र के मुकाबले में बुजुर्ग हो सकता है। बुजुर्गी कहा जाता है हिकमत को, बुजुर्गी कहा जाता है मामला फहमी को, बुजुर्गी कहा जाता है बातों की तह को समझने को। तो यहाँ पर हारून अलैहिस्सलाम क्या करते, मूसा अलैहिस्सलाम मेरा छोटा भाई होते हुए तो मेरे बालों को पकड़ता और लेते दो घूंसे मारते, यही मामला होता है ना हमारे साथ, हम देखते हैं और पता नहीं चल रहा होता, जब लड़ाइयां होती है दो भाइयों में पता नहीं चल रहा होता कि जालिम कौन है मजलूम कौन है। इस कदर लोग क्या हो जाते हैं, इतने वॉयलेंट हो जाते हैं जब झगड़ा कर रहे होते हैं। हारून अलैहिस्सलाम ने अपनी बुजुर्गी का मुजाहिरा किया और क्या कहा, अलकाबाद देखें क्या कहा, ए मेरी माँ के बेटे। यहाँ तो मामला ऐसा होता है माँ को गालियां देने शुरू हो जाती है, बहनों को गालियां, यहाँ पर क्या कह रहे हैं, ए मेरी माँ के बेटे, दुश्मनों को मुझ पर हंसने का मौका ना दे, तुम बजा हो अपनी, जो तुमने मेरी दाढ़ी पकड़ी है, तुमने मेरे बाल पकड़े हैं, ये गुस्सा बजा है क्योंकि गुनाह इतना बड़ा हुआ है, जुर्म इतना बड़ा हुआ है। तो हारून अलैहिस्सलाम अपने इमोशंस को कंट्रोल करते हुए उन्होंने क्या किया, मूसा अलैहिस्सलाम को ठंडा कर दिया, ऐ मेरी माँ के बेटे, माँ के बेटे कहा, वो ठंडे हो गए। और फिर उन्होंने कहा कि लोगों को हंसने का मौका दे ना दे, क्योंकि मैंने अपनी हर चंद कोशिश की, ये लोग अगर मैं तो अकेला था, निहत्ता था, अगर मैं इनको ज्यादा करता इसरार तो ये मुझे ही कत्ल कर देते, और कत्ल हो जाता तो फिर और क्या मामला बनता कि जो लोग फरमा बरदार हैं वो भी क्या होते, गुमराह हो जाते। तो कम से कम जितने लोग थे उनकी तो मैं रहनुमाई के लिए रहता, इसीलिए मैंने क्या किया, अपनी हर चंद कोशिश करता रहा लेकिन फिर भी ये ना माने तो मैंने क्या किया, फिर तुम्हारा इंतजार किया। तो यहाँ पर अल्लाह सुबहान तआला ने इनके बारे में बताया कि उन्होंने अपने भाई से कहा, मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, ए मेरी माँ के बेटे, ऐ मेरी माँ के बेटे, इन लोगों ने मुझे दबा लिया और करीब था कि मुझे मार डालते, बस तू दुश्मनों को मुझ पर हंसने का मौका ना दे और इस जालिम गुरु के साथ मुझे ना शामिल कर। तब मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ रब,
मुझे और मेरे भाई को माफ कर दे और हमें अपनी रहमत में दाखिल फरमा दे, तू सबसे बढ़कर रहम करने वाला है। जवाब में इरशाद हुआ कि जिन लोगों ने बछड़े को माबूद बनाया वो जरूर अपने रब के गजब में गिरफ्तार होकर रहेंगे और दुनिया के जिंदगी में जलील होंगे। झूठ गढ़ने वालों को हम ऐसी ही सजा देते हैं और जो लोग बुरे अमल करें फिर तौबा कर लें और ईमान ले आए तो यकीनन इस तौबा और तौबा व ईमान के बाद तेरा रब दरगुजर और रहम फरमाने वाला है। यानी मूसा अलैहि सलाम को अल्लाह सुबहान तआला ने बता दिया कि शिर्क जो है, क्या इन्होंने क्या किया, शिर्क किया। अल्लाह सुबहान तआला ने यहाँ पर हुक्म दे दिया था कि फिर जिन लोगों ने शिर्क किया है वो कत्ल कर, उनको कत्ल किया जाएगा। क्यों? अल्लाह सुबहान तआला जब यहाँ पर अगली आयत में फरमा रहे हैं कि अल्लाह तौबा करने वालों को माफ फरमा देता है, तो क्यों वो जब तौबा कर रहे थे उनको माफ नहीं फरमा दिया गया, कत्ल कर दिया गया? ताकि अल्लाह सुबहान तआला बता दे कि इस ऑफेंस में किस कदर ग्रेविटी और किस कदर संगीन जुर्म है ये शिर्क कि इसका बदला कत्ल है। यानी अल्लाह सुबहान तआला ने बता दिया कि इन्होंने जो जुर्म किया है उसकी सजा कत्ल से कम नहीं है। हाँ अलबत्ता तौबा भी इनको साथ में करनी होगी, लेकिन हम कफारे के तौर पर इनका कत्ल करवाएंगे। तो कत्ल करवाया गया। फिर अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया कि जो लोग बुरे अमल करें फिर तौबा कर लें और ईमान ले आए तो यकीनन उसकी तौबा ईमान के बाद कबूल होगी। यहाँ पर क्या कहा? जब तौबा करेंगे तो तौबा कबूल होगी। अल्लाह ने ये नहीं कहा हाँ भाई तुम बख्शे बख्शाए हो तुम्हें तौबा करने की कोई जरूरत नहीं है। जब जब कोई गुनाह सरजद हो जाए तो अल्लाह तो बड़ा गफूर रहीम है, वो तो माफ कर देगा। नहीं, पलटे उसकी तरफ, अपनी जबानों से कहें, अपने एक्शन से बताएं कि आप तौबा कर रहे हैं। क्योंकि अल्लाह ने फरमाया कि तौबा जब ही कबूल होगी जब बंदा तौबा की तरफ जाएगा, जब लौटेगा, जब उस ता वा बा जो है इसके रूट लेटर्स हैं तौबा के। तौबा का मतलब होता है पलट आना, कि तुम यहीं पर बैठे बैठे कहते हो कि हाँ भाई अल्लाह गफूर रहीम है माफ कर देगा। नहीं, लौटो उसकी तरफ, पलटो उसकी तरफ, जाओ उसकी तरफ, बाकायदा अपनी जबानों से इसरार करो कि अल्लाह मैंने गलती की है मुझे माफ फरमा। तो यहाँ पर अल्लाह ने फरमाया कि जो तौबा करेगा तो अल्लाह फिर उसको उसके उसको बख्श देगा, फिर उसको वो उसके लिए वो क्या पाएगा, गफूर रहीम उसको पाएगा। फिर जब मूसा अलैहि सलाम का गुस्सा ठंडा हुआ तो उसने वो तख्तियां उठा ली, यानी जो तौरात हाथ में लाए थे जब उन्हें पता चला कि शिर्क कर रहे हैं तो उठा के तख्तियां भी फेंक दी थी, अब उन्होंने उठाई और उठा ली जिनकी तहरीर में हिदायत और रहमत थी उन लोगों के लिए जो अपने रब से डरते हैं। और उसने अपनी कौम के 70 आदमियों को मुंतखब किया ताकि वो उसके सामने हमारे मुकर्रर किए हुए वक्त पर हाजिर हों। जब इन लोगों को एक सख्त जलजले ने आ पकड़ा तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया ए मेरे सरकार, ए मेरे परवरदिगार, आप चाहते तो पहले ही इनको और मुझे हलाक कर सकते थे, क्या आप उस कसूर, यानी अल्लाह सुबहान तआला से मूसा अलैहि सलाम दुआ कर रहे हैं। ये किन लोगों के बारे में दुआ हो रही है कि 70 लोग, मूसा अलैहि सलाम ने जब कहा कि मैं जो हूँ अल्लाह से बात करके आया हूँ, मैं अल्लाह ने मुझे तौरात अता की है, मैंने अल्लाह से कलाम किया, तो इन लोगों ने इसरार किया हमें भी कलाम करना है, हम भी अल्लाह को देखना चाहते हैं, हम भी अल्लाह सुबहान तआला से बात करना चाहते हैं। तो मूसा अलैहि सलाम ने, जो बहुत खास खास लोग थे, जो थोड़े ईमान में ज्यादा थे, उन 70 लोगों को कलेक्ट किया, उनको जमा किया और उनको अपने साथ उनके पास ले गए। अल्लाह सुबहान तआला ने इनको क्या किया, वहीं के वहीं सबको पकड़ लिया, यानी कि उनको मौत दे दी। अब अल्लाह सुबहान तआला से मूसा अलैहि सलाम क्या कह रहे हैं कि या रब, ये तो मैं बड़े खास और चुनकर बंदे लेकर आया था जो तेरे नाम लेवा थे, इन सबको मार दिया गया है। और यहाँ पर क्या फरमाया कि और दुआ कर रहे हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत से, ए मेरे परवरदिगार, अगर तू चाहता तो पहले ही इनको और मुझे हलाक कर देता। तू इस कसूर में जो हम में से चंद नादानों ने किया था, हम सबको हलाक ना कर दे। ये तो तेरी डाली हुई आजमाइश थी जिसके जरिए से तू जिसे चाहे गुमराही में मुब्तला कर दे और जिसे चाहे हिदायत बख्श दे। हमारे सरपरस्त तू ही हमारा सरपरस्त है और माफ कर दे हमें और हम पर रहम फरमा, तू सबसे बढ़कर माफ करने वाला है। यानी मूसा अलैहि सलाम ने कहा कि जो लोग गुनाह कर रहे हैं, जो लोग सरकशी में पड़े हुए हैं, अल्लाह सुबहान तआला वो लोग जो गुनाह कर रहे हैं उनके लिए, उनकी वजह से हमें ना पकड़। लेकिन जब अल्लाह सुबहान तआला आजाब में पकड़ते हैं तो क्या होता है, फिर ये देख देख कर चुन चुन के आजाब दिया जाता है कि इनको आजाब दिया जाएगा, ये रह जाएंगे, सारी की सारी बस्ती पर अल्लाह
सुबहान ताला फिर अजाब डेल देते हैं। तो यहाँ पर मूसा अलैहिस्सलाम उसी जमीन में बात कर रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ कर रहे हैं कि या रब जो नादान लोग मुतालबे करते हैं उनके उनके मतलब पकड़ के तौर पर हमें उसकी सजा ना दे, हमें बख्श दे। फिर अल्लाह सुबहान ताला ने उन लोगों को जिंदा कर दिया था। तो अल्लाह सुबहान ताला ने इन इस कौम के साथ ऐसे ऐसे मोजज़े किए हैं, इन्होंने बाकायदा अपनी आंखों से लोगों को जिंदा होते हुए देखा है, फिर भी ये लोग कैसे थे, सरकश और नाफरमान थे। और हमारे लिए इस दुनिया की भलाई भी लिख दे और आखिरत की भलाई, हमने आखिरत की भलाई भी हमने तेरी तरफ रुजू कर लिया, यानी अल्लाह सुबहान ताला से जब भी मांगे सिर्फ दुनिया ना मांगे। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना, दुनिया और आखिरत दोनों में मोमिन जो बंदा है वो सुरखरू होने आया है। यहाँ पर हम जलील और ख्वार होने के लिए नहीं आए हैं, यहाँ पर कोई ऐसे बुरी मौतें मरने के लिए नहीं आए कि हम जन्नत ही में सारे ऐश करेंगे, नहीं, दुनिया में भी मांगे खैर और आखिरत में भी खैर मांगे। हमने जवाब में इरशाद हुआ, सजा तो मैं जिसे चाहता हूँ देता हूँ, मगर मेरी रहमत हर चीज पर छाई हुई है, यानी अल्लाह सुबहान ताला ने अपने ऊपर अपने नफ्स के ऊपर रहमत को क्या रखा है, अपने गजब पर रहमत को हावी रखा हुआ है। और उसे मैं उन लोगों के हक में लिखूंगा जो नाफरमानी से परहेज करेंगे, ज़कात देंगे और मेरी आयात पर ईमान लाएंगे, यानी आखिरत की बात हो रही है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत आखिरत के रहीमुल आखिरा है, रहमानुद दुनिया है। रहम तो वो सबके ऊपर दुनिया में कर रहा है, लेकिन आखिरत में जो रहीम वाली सिफत है वो सिर्फ ईमान वालों के लिए होगी। बस आज ये रहमत उन लोगों का हिस्सा है जो इस पैगंबर नबी उम्मी की पैरवी इख्तियार करें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसका जिक्र उन्हें अपने हाँ तौरात और इंजील में लिखा हुआ मिलता है। तौरात और इंजील में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहरे नबुवत के बारे में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक्स बयान किए गए थे, वो कहाँ से आएंगे, किस जगह से आएंगे, सब कुछ मेंशन किया हुआ था। और उन्हें नेकी का हुक्म देता है, बदी से रोकता है, उनके लिए पाक चीजें हलाल और नापाक चीजों को हराम करता है, और उन पर से वो बोझ उतारता है जो उन पर लदे हुए थे। देखिए इनकी जो शरीयत थी बहुत सख्त थी, और सख्त इसलिए नहीं थी कि अल्लाह सुबहान व तआला ने सख्त कर दिया था, बल्कि इन्होंने सवाल पूछ पूछ कर अपनी शरीयत को क्या कर दिया था, मुश्किल कर दिया था। ऐसे फजूल सवाल करते थे कि अल्लाह सुबहान व तआला ने जब सब की बात कही थी सैटरडेज वाली, अभी इंशाल्लाह आगे आ जाएगा, तो इन्होंने क्या किया था कि क्या कहते थे, ए मूसा हमें बताइए कि क्या हम जो है सैटरडे को लोगों का हालचाल पूछ सकते हैं, क्या हम लोगों के घर आ जा सकते हैं, यानी इस कदर फजूल सवाल ये करते थे कि अल्लाह सुबहान तआला ने इनकी शरीयत को सख्त कर दिया इनके सवालों की वजह से। और इन पर से वो बोझ उतारता है, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शरीयत है बहुत आसान कर दी गई, किस मामले में, हर मामले में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को आसान कर दिया गया। देखिए पहले की उम्मतें जो थी उनकी मखसूस इबादत गाहें होती, हर जगह जानमाज बिछा कर नमाज नहीं पढ़ सकते थे। आपने देखा होगा कि लोग सड़कों पर भी जानमाज बिछा कर नमाजें पढ़ लेते हैं, क्योंकि अल्लाह ने पूरी जमीन हर सूखी जगह को क्या बना दिया, सिवाय वॉशरूम्स और कब्रस्तानों के अल्लाह ने मस्जिदें बना दिया। सुभान अल्लाह, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिला है। फिर माल गनीमत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हलाल कर दिया गया। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत में जो पाकी का जो तहारत का जो अमल है, पहले की शरीयतों में ऐसा था कि अगर कोई निजासत लग जाए तो उस निजासत के हिस्से को, उस कपड़े को काट कर निकाल देना पड़ता था। इस शरीयत में ऐसा है कि अगर हम पाक पानी से उसको तहारत दे दे तो वो पाक हो जाता है। फिर बहुत सारे, फिर अगर पानी अवेलेबल नहीं है तो तयम्मुम कर लिया जाए। फिर अल्लाह सुबहान व तआला ने रोजों का मामला रखा, सिर्फ मगरिब तक रख दिया, पूरे दो दो दिन तक कैरी नहीं हो रहा होता है रोजा। फिर अल्लाह सुबहान व तआला ने रात भर सहरी खाने की इजाजत दे दी कि हम सहरी भी कर सकते हैं। फिर अल्लाह सुबहान व तआला ने हमारी शरीयत में चुप का रोजा नहीं रखा, खामोश रहने का रोजा। तो बहुत सारी आसानी इस शरीयत में कर दी गई। तो अल्लाह ने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा इसलिए गया कि जो मुश्किलात उन पर थी, जो चीजें हराम थी उनके ऊपर, उनको हलाल करके। तो नबी की उम्मत में, नबी की शरीयत में बहुत सारी चीजों को हलाल कर दिया गया और बहुत कम चीजों को हराम कर दिया गया, बरक्स दूसरी शरीयतों के जिसमें हराम का क्राइटेरिया ज्यादा था और हलाल का कम था।
जो उन पर लदे हुए बोझ थे, जो इसरन होते हैं, जो बोझ होते हैं जो उन्होंने अपने ऊपर लाद रखे थे, अल्लाह सुब्हान व तआला ने उनको हटा दिया और वो बंदिशें खोलता है जिनमें वो जकड़े हुए थे। गुलामों को आजाद करवा दिया, सूद का निजाम खत्म करवा दिया, अल्लाह सुब्हान व तआला ने शराब जैसी चीजें नहुसते जिससे इंसान गुनाहों पर गुनाह करता चला जाता है, उम्मुल खबाइस जिसको कहा जाता है, अल्लाह ने वो तमाम चीजें जिससे नुकसान ही नुकसान थे सब चीजों को, वो बोझों को खत्म करवा दिया। और लिहाजा जो लोग इस पर ईमान लाएं और इसकी हिमायत और नुसरत करें और उस रविश की पैरवी इख्तियार करें जो इसके साथ नाजिल की गई है यानी कुरान करीम, वही फला पाने वाले हैं। यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करते हैं, इमदाद करते हैं, नबी की मदद कैसे करते हैं, नबी की मदद यानी नबी के दीन को गालिब करने में मदद करते हैं। देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस दौर में तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहाबा अकराम रहा करते थे, उनके साथ जाया करते थे, उनके मामलात के साथ साथ रहा करते थे। लेकिन आज के दौर में हम कैसे नबी की मदद करेंगे, जो नबी की लाई हुई शरीयत है जिस तरह से कौल और फेल से नबी ने शहादत दे दी, हम भी अपने कौल और फेल के जरिए से नबी के बताई हुई शरीयत की शहादत दे दें। फिर फरमाया कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहो कि ऐ इंसानों, मैं तुम सब की तरफ उस खुदा का पैगंबर हूँ जो जमीन और आसमानों की बादशाही का मालिक है, उसके सिवा कोई खुदा नहीं है, वही जिंदगी बख्शता है, वही मौत देता है, बस ईमान लाओ अल्लाह पर और उसके पीछे और उसके भेजे हुए नबी उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो अल्लाह और उसके इरशादात को मानते हैं, जो अल्लाह और उसके इरशादात को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं सबसे पहले क्या हूँ, फरमाबरदार हूँ, तो नबी ही अल्लाह सुब्हान व तआला के इरशादात मानते भी हैं और हम तक पहुंचाते भी हैं, और पैरवी इख्तियार करो उसकी, उम्मीद है कि तुम राह रास्त पा लोगे। यानी इताअत, हर जब भी इंसान हिदायत का तलबगार होगा वहां पर जरूरत इस चीज की होगी कि वो नबी की इताअत करे। इताअत फर्ज है, इत्तबा फर्ज नहीं है, इताअत फर्ज है। इत्तबा और इताअत दो चीजें आती हैं। जब अल्लाह सुब्हान व तआला ने नबी के इताअत के बारे में कहा तो यूं कहा, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, जब भी तुम अल्लाह सुब्हान व तआला की बात मानोगे तो वही बिल्कुल मकाम कायम मकाम होगा कि नबी की भी तुम्हें बात माननी होगी, क्योंकि नबी अपने पल्ले से कुछ नहीं कहते, नबी वही बातें तुम तक कहते हैं, पहुंचाते हैं जो अल्लाह ने तुमको कही है करने के लिए या रुकने के लिए। तो इताअत फर्ज है, कंपलसरी है, बगैर इताअत के कोई ये ना समझे कि हमने क्या किया जन्नत पा लेंगे या हम जन्नत में दाखला मिल जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीजों को फराइज ठहरा दिया उनको करना हम पर लाजमी है, जिन चीजों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनसे रोक दिया उनको उनसे रुकना हमारे ऊपर लाजमी है। इताअत ये होती है। और फर्ज क्या है, इत्तबा क्या है, इत्तबा जो होती है वो ये है कि इंसान मोहब्बत में फिर और ज्यादा करे। यानी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहाबा किराम का ये मामला था कि वो इस कदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते थे कि इताअत तो थी ही थी, साथ में इत्तबा यूं किया करते थे कि एक सहाबी एक मरतबा आए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि उनके ऊपर का जो शर्ट का बटन है ऊपर से खुला हुआ है, फर्स्ट जो बटन होता है जो टॉप वाला बटन वो खुला हुआ है, तो उन्होंने जिंदगी भर अपना वो जो शर्ट था उसका बटन हमेशा खुला रखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो फ्रूट्स पसंद हुआ करते थे सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में लाकर दे देते थे, उनको खिलाया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह से बैठा करते थे उनको कॉपी करने की कोशिश किया करते थे कि हम भी इस तरह से बैठे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु, एक मरतबा ऐसा ही हुआ था उनका मामला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा उन्होंने क्या किया था, हंडिया में चम्मच चलाया था, जिस तरीके से चलाया था हजरत, और फिर मुस्कुराए भी थे कुछ बात करके, तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु भी ऐसे ही उसी तरीके से उसमें चम्मच चलाते और फिर मुस्कुराते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो कद्दू था वो जो होती है वो कद्दू, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद था तो वो निकालते थे शोरवे में से उसको छांट के खाया करते थे। तो कुछ सहाबी ने ऐसे ही किया कि जब उनके पास शोरबा आता था कद्दू का तो वो क्या करते थे, उसको छांटते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह और फिर उनको खाया करते थे। तो ये इत्तबा होती है। नबी ने नहीं कहा ना, ये फर्ज भी नहीं है, अल्लाह सुब्हान व तआला ने नहीं कहा कि आपने ये करना है। ये क्यों करते थे कि हम जितना ज्यादा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है तो हम चाहते हैं कि हर अदा हमारे अंदर नबी की आ जाए।
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभी जिस मौके पर मुस्कुराया करते थे तो सहाबा किराम भी वही मौका तलाश करते थे और उन्हीं मौकों पर मुस्कुराया भी करते थे। तो यहाँ पर अल्लाह सुबहान तआला ने इताअत की बात की है। हम तक देखे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमने देखा नहीं है। अब अल्लाह सुबहान तआला ने इत्तबा पर क्राइटेरिया नहीं लगाया कि फॉलो करना जरूरी है, लेकिन इताअत पर ये बंदिश है, इताअत पर ये बाइंडिंग है कि वो फॉलो की जाएगी क्योंकि नबी ने उन चीज का हुक्म दिया है। फिर कहा गया मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में एक ग्रोह ऐसा भी था जो हक के मुताबिक हिदायत करता था और हक के ही मुताबिक जो सुन्नतें होती हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की हैं और इनको करने का हुक्म दिया है, वो सारी की सारी इताअत में आएंगी। ठीक है, तो यहाँ पर अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया कि मूसा अलैहिस्सलाम का दौर ऐसा था, हर कोई नाफरमान नहीं था, कुछ लोग ऐसे भी थे जो हक की इशाअत करने वाले, हक को मानने वाले, हक के मुताबिक हिदायत करते थे और हकीके मुताबिक इंसाफ करते थे, और हमने उस कौम को 12 घरानों में तकसीम करके उन्हें मुस्तकिल गिरोहों की शक्ल दे दी थी। और जब मूसा अलैहिस्सलाम से 12 गिरोह में क्यों, क्योंकि याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे, 12 कबीले थे, तो अल्लाह सुबहानहु तआला ने भी इनको 12 अलग अलग रखा। यहाँ पर ये भी सीख मिलती है कि बहुत ज्यादा इस्लाम जो है बहुत ज्यादा जॉइंट फैमिली सिस्टम के उसमें फेवर में नहीं है, यानी जो शौहर और बीवी है उनके प्राइवेसी का भी ख्याल रखना चाहिए। यहाँ पर मतलब मुफस्सरीन ने इसके तर्जुमे में ये बात भी कही है कि अगर किसी किसी शख्स के बहुत से बेटे हैं तो बहुत ज्यादा उनको एक साथ ना रखा जाए, कम से कम अगर एक भी घर है तो कुछ ना कुछ पार्टीशन वगैरह हो, मतलब उनके अंदर प्राइवेसी का ख्याल रखा जाए। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस चीज को रखा है कि जहाँ शेयरिंग सिस्टम बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, बहुत बड़े लेवल पर होता है, तो वहां पर तवक्का होती है, वहां पर ये मुमकिन हो सकता है कि वहां पर झगड़े हो सकते हैं। इसीलिए अल्लाह सुबहान व तआला ने क्या किया, 12 कबीलों को 12 अलग अलग चश्मे दिए, 12 अलग अलग इनको टुकड़ों में डिवाइड ही रखा ताकि ये आपस में लड़ भिड़ ना जाए और आपस में एक दूसरे के गलों तक ना पहुंच जाए कत्ल और गारदगिरी के लिए। तो अल्लाह सुबहान तआला ने यहाँ पर इनको कहा कि उनको 12 अलग अलग कबीलों में डिवाइड कर दिया। जब मूसा अलैहिस्सलाम से इसके कौम ने पानी मांगा तो हमने उसको इशारा किया कि फुला चट्टान पर अपनी लाठी मारो, चुनाचा इस चट्टान से यकायक 12 चश्मे फूट निकले और हर गिरोह ने अपने पानी लेने की जगह मुतय्यन कर ली। हमने उन पर बादल का साया किया और उन पर मन और सलवा उतारा, खाओ वो पाक चीजें जो हमने तुमको बख्शी हैं, मगर इसके बाद उन्होंने जो कुछ किया तो हम पर जुल्म नहीं किया बल्कि अपने ही आप अपनी जानों पर जुल्म कर रहे थे। देखिए अल्लाह सुबहानहु ताला ने जब इनको हुक्म दिया कि निकल जाओ उस बस्ती से और मिस्र से निकल आए हैं, अब मिस्र से निकल तो आए, लाखों की तादाद में लोग हैं, एक दो तो नहीं है, अब ये आए हैं सारे के सारे एक मैदान में, खुले मैदान में है, और ऐसा तो नहीं है कि ये कहीं पर दूसरी जगह जाएंगे और लोग इनका वेलकम करके आओ हमारे साथ खाओ पियो, कुछ भी नहीं है ना, अब इनके बिल्कुल खाली हाथ हैं और जो जो भी सामान था वो तो हम घरों पर छोड़ा है, ना खाना पकाने का कोई सिस्टम है, ना कोई घर है, ना कोई पानी का कोई सिस्टम है। तो अल्लाह सुबहानहु तआला ने नेचुरली सारी चीजों का इंतजाम कर दिया, कैसे कि मूसा अलैहिस्सलाम ने असा मारा, पानी का इंतजाम कर दिया, आसमान से मन और सलवा उतार दिया। मन सलवा क्या होता था, मन जो था एक किस्म का मीठा कुछ होता था, जो ओस ड्यू ड्रॉप्स होते हैं ना जो आसमान से गिरते हैं, वैसे ही कुछ आसमान से ओस की तरह शबनम के कतरे गिरते थे और जब वो हवा लगती थी वो सूख जाते थे और वो ये लोग फिर बर्तनों में कलेक्ट कर लिया करते थे, ये मीठा होता था। सलवा एक बटेर की तरह से कोई चिड़िया होती थी जिसको ये लोग क्या करते थे, भूनकर खा लिया करते थे। तो अल्लाह सुबहान तआला ने ये इंतजाम कर दिया था प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट दोनों का, यानी इंसान को दोनों चीजों की जरूरत होती है ना, कार्बोहाइड्रेट की भी प्रोटीन की भी, तो मीठे के जरिए से और गोश्त के जरिए से इनको सारी न्यूट्रिशन भी दे दिए थे और पानी का इंतजाम भी कर दिया। और अब चूंकि घर भी नहीं है तो अल्लाह सुबहान तआला ने इतने लाखों लोगों के ऊपर एक बड़ा सा बादल जो हुआ करता था वो चला करता था, क्यों चलता था, ताकि इनके ऊपर शेडो रहे, इनके ऊपर शेड रहे, ये हमेशा साये में रहे। तो ये अल्लाह रब्बुल इज्जत के इतने बड़े बड़े मौजूदात इनको दिए गए थे जिनका अल्लाह सुबहान तआला ने इनका नेचुरल इंतजाम किया था, लेकिन ये इतने सरकश लोग थे, इन तमाम नेमतों की इन्होंने ना शुक्र की तो अल्लाह सुबहान तआला ने तमाम नेमतें इनसे छीन ली।
याद करो और अल्लाह ने फरमाया कि बंदा खुद अपनी जान पर जुल्म करता है, अल्लाह जब किसी नेमत को छीनता है वो इसलिए नहीं छीनता कि उसने उसका दिल भर गया भाई भाई बस अब बहुत एंजॉय कर ली तुमने नेमत अब वापस कर दो, नहीं, जब बंदा उस नेमत की ना शुक्रिया करना शुरू कर देता है, जब उस नेमत को कोसना बुरा भला कहना शुरू कर देता है, जब उस नेमत की ना कदरी करना शुरू करता है तो अल्लाह नेमत को छीन लेता है। ठीक है, एक वक्त ऐसा भी आएगा जब अल्लाह रब्बुल इज्जत इल्म उठा लेंगे। इल्म क्या है? सबसे बड़ी नेमत है, इस कुरान के इल्म को उठा लिया जाएगा तो ये क्या है, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की सबसे बड़ी नेमत है और आखिरी दौर में फरमाया जाता है इसको उठा लिया जाएगा। तो ये कब होगा? जब हम इस किताब की ना कदरी करना शुरू कर देंगे, ना शुक्री करना शुरू कर देंगे, शेल्फ को अच्छा सजाएंगे, कुरान के ऊपर अच्छा गिलाफ चढ़ाएंगे, उसके उसको अच्छी तरह से ऊपर ताक में रख देंगे कि बस वो ऐसे एक शोपीस की तरह हो जाए कि हम शोकेस में देख रहे हैं। जब ये मामलात हम तक आ जाएंगे तब अल्लाह सुबहान तआला इसका इल्म हमसे ले लेंगे जब हम इसकी नाकदरियां शुरू कर देंगे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करते रहा करें कि अल्लाह इसके इल्म को हमसे दूर ना करना, हमें इसके जरिए से हिदायत देते रहना और हमें इससे करीब रखना, ऐसा ना हो कि हम इससे दूर हो जाएं तो ये भी हमसे क्या हो जाए, दूर हो जाए और हमसे छीन लिया जाए। याद करो वो वक्त, अच्छा ये और ये इस शक्ल में होगा कि उलमा को उठा लिया जाएगा, किताब ऐसे बराह रास्त नहीं उठाई जाएगी, उलमा जो शेख और मशाइख के जो सही इल्म देने वाले हैं उन उलमा को उठा लिया जाएगा, फिर दीन के मुतालिक सारी दुनिया में फसाद फैल जाएगा। तो यहाँ पर अल्लाह ने फरमाया कि लोग अपनी जानों पर खुद जुल्म करते हैं अल्लाह की नेमतों की नाकदरी करके। याद करो वो वक्त जब इनके इनसे कहा गया था कि इस बस्ती में जाकर बस जाओ और इसके पैदावार से हसबे फंशा रोजी हासिल करो। किस बस्ती में? मिस्र से आए थे ना ये लोग, ये रहने वाले फिलिस्तीन के थे, इनको कहा गया जाओ जेरिको फतेह करो, उसके अंदर चले जाओ और क्या कहते हैं जाना, हित्ततुन हित्ततुन, हित्ततुन का मतलब होता है मगफिरत, मगफिरत बख्शिश, मेरी बख्शिश बख्शिश कर दे, माफ फरमा दे, या अल्लाह हमसे जो खता हुई है उसको माफ फरमा दे। ये क्या कहते हुए जा रहे थे? हिंततुन हिंततुन, हिंततुन का मतलब होता है गंदम दे दे या अल्लाह, गंदम दे दे या अल्लाह, हमें खाने की चीजें दे दे, यानी कि मगफिरत को कहा गया था तो ये इस तरीके से बातें कर रहे थे। और हमने पहले पढ़ा था इनके अंदर ये एक खराबी थी कि बातों को उसके मौजू से बदल देते थे, लफ्जों को तोड़ मोड़ कर अलग बना दिया करते थे। तो अल्लाह ने फरमाया जब इनसे कहा गया उस बस्ती में दाखिल हो जाओ, इसकी पैदावार से हसबे मंशा रोजी हासिल करो, हित्ततुन हित्ततुन कहते जाओ और शहर के दरवाजे में सजदा रेज होते हुए दाखिल हो, हम तुम्हारी खताएं माफ कर देंगे और नेक रवैया रखने वालों को मजीद फजल से नवाजेंगे। यानी अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया कि जब तुम्हें फतेह हासिल हो जाए तो सजदा करते हुए अल्लाह की बड़ाई बयान करते हुए, यानी कि इसमें तुम्हारा कोई कमाल नहीं है कि तुम पता कर गए हो या तुम्हारे तलवारों की वजह से ये तुम्हें जमीन मिली है, बल्कि नहीं, अल्लाह ने तुम्हें इसका मौका दिया, अल्लाह सुबहान तआला के फजल और रहम से तुम इस शहर में पहुंचे हो, तुम्हें इस पे फतह हासिल हुई है, तो अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए सजदा करते हुए दाखिल होना। इन्होंने सजदा करते हुए दाखिल नहीं हुए, अल्लाह की नाफरमानी करते हुए दाखिल हुए। इसी के बरक्स मामला आता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब फतेह मक्का हुई है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कदर झुके हुए थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो माथा था, सर था, वो कहाँ लग रहा था? ऊंट के पीठ पर लग रहा था, उसके बालों से टच हो रहा था। तो यहाँ पर अल्लाह सुबहान तआला ने बता दिया कि इंसान को क्या होना चाहिए, जब कोई खैर मिल जाए उस पर आजिज होना चाहिए, ना कि मगरूम हो जाना चाहिए। मगर जो लोग उनमें से जालिम थे उन्होंने इस बात को जो उनसे कही गई थी बदल डाला और नतीजा ये हुआ कि यानी हित्ततुन के बजाय हिंततुन, सजदे की बजाय घसीटते हुए गए हैं ये लोग। हमने उनके जुल्म की पादाश में उन पर आसमान से आजाब भेज दिया, और जरा इनसे उस बस्ती का हाल भी तो पूछो जो समंदर के किनारे वाकई थी, जो वहां के वो जो रेड सी उसके बैंक पर रहते थे, वहां पर कोने पर किनारे पर रहते थे, तो इनका पेशा माहीगीरी का था, यानी ये फिशरमैन थे, ये मछलियां पकड़ने का काम किया करते थे। उन्हें याद दिलाओ वो वाकिया के वहां के लोग सब यानी हफ्ता यानी सैटरडे के दिन अहकाम इलाही के खिलाफ वर्जी करते थे, और ये कि मछलियां सबकी के दिन उभर उभर कर सतह पर उनके सामने आती थी और सबके सिवा बाकी दिनों में नहीं आती थी। ये इसलिए होता था कि हम उनकी नाफरमानियों की वजह से उनको आजमाइश में डाल रहे थे। और उन्हें ये भी याद दिलाओ कि जब उनमें से एक ग्रोह ने दूसरे ग्रोह से कहा था कि तुम ऐसे लोगों को क्यों नसीहत करते हो जिन्हें अल्लाह हलाक करने
करने वाला या सख्त सजा देने वाला है। तो उन्होंने जवाब दिया था कि हम ये सब कुछ तुम्हारे रब के हुजूर अपनी माजरत पेश करने के लिए करते हैं और इस उम्मीद पर करते हैं कि शायद ये लोग इसकी नाफरमानी से परहेज करने लगे। यानी अल्लाह सुबहानहु ताला इस सैटरडेज वालों का किस्सा बता रहे हैं, जिस तरह से हमारे लिए हुरमत वाला दिन जो इबादत वाला दिन है फ्राइडे है, यहूद के वहां पर सैटरडे है और नसारे के वहां पर संडे है, यानी ये इबादत का दिन अल्लाह ने मखसूस किया है। अब इनसे कहा गया था सैटरडेज को इबादत करनी है, कोई और दूसरे काम नहीं करने। इन्होंने क्या किया, अब ये माहीगीर थे, मछलियां पकड़ने वाले थे, अल्लाह ने आजमाइश के तौर पर यूं किया था कि मछलियां उछल उछल कर, जैसे अगर छोटे पॉन्ड्स होते हैं, छोटे तालाब होते हैं, उसमें कैसे मछलियां ऊपर ऊपर उछलती हुई दिखाई देती हैं, वैसे ही और दिनों में मछलियां नहीं आती थी, सैटरडे के दिन बिल्कुल इनके सामने आती थी। और ये तक तफसीरों में आता है कि मछलियां आवाजें भी किया करती थी ताकि इनके अटेंशन ड्रैग करें कि आओ हमें पकड़ लो, और अल्लाह ये इसलिए करते थे ताकि आजमा लें इनको कि ये वाकई मछलियां पकड़ते हैं या अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत ही करते हैं उस दिन जो हुक्म दिया गया। तो इन्होंने क्या हीला निकाला कि इन्होंने ट्रैप्स, बड़े बड़े जो जाल होते थे वो नीचे बिछा देते थे, जब सैटरडे जुमा का दिन होता था नीचे बिछा देते थे, सैटरडे में वो जाल में फंस जाती थी, नीचे नहीं उतर पाती थी मछलियां, और फिर क्या करते थे संडे को वो जाल खींच लेते थे। मतलब ये बताना चाह रहे थे कि हम सैटरडे को कोई काम नहीं कर रहे, सिर्फ इबादत कर रहे हैं। और ये क्या था, अल्लाह रब्बुल इज्जत के दीन में तेड़ निकालना, कि यानी कि तुम्हें इतना तवक्कल नहीं है अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पर कि कल जो जिसने आज तुम्हारे मछलियां तुम्हारी आंखों के सामने ला रहा है वो कल को भी ले आएगा, और अगर ये तवक्कुल करते तो उससे कई ज्यादा मछलियां इनकी आंखों के सामने आ सकती थी। लेकिन इन्होंने चूंकि ये जो था दुनियावी, अपने जहन को दुनियावी चीजों के लिए क्या किया, माइल कर लिया, तो अल्लाह ने भी इनको आजमाया। अच्छा, अब ऐसा हुआ था कि इनके अंदर तीन ग्रोह बन गए थे। तीन लोग कौन थे, तीन पूरे पूरे ग्रुप बन गए थे। एक ग्रुप वो था जो मछली पकड़ रहा था सैटरडे को, या उसके जाल बना रहा था, या उसके अंदर कुछ गड़े खोद दिए थे ताकि वो गड़ों में जमा हो जाए, ये एक ग्रुप था। दूसरा ग्रुप वो था कि जो मछली पकड़ता ही नहीं था, लेकिन इन लोगों को कुछ कहता भी नहीं था, जाने दो ना कर रहे हैं, हम तो नहीं कर रहे ना, जाने दो। एक तीसरा ग्रुप वो था जो मछली पकड़ता भी नहीं था और इनको नहीं अनिल मुनकर बार बार इनको नसीहत करता था, वाज करता था। वाज यहाँ पर वाज का लफ्ज आया, वाज कहा जाता है ऐसी नसीहत को जिसके अंदर मोहब्बत भी शामिल हो, ऐसी नसीहत जिसके अंदर हिकमत भी शामिल हो, यानी कि इंसान उससे उस नसीहत सुनने के बाद वॉयलेंट ना हो जाए, उस नसीहत सुनने के बाद सरकश ना हो जाए, वो नसीहत सुनने के बाद उसका दिल नरम हो जाए, उसे वाज कहा जाता है। तो यहाँ पर अल्लाह सुबहानहु ताला ने कहा कि ये तीसरा गिरोह था जो कि क्या कह रहा था कि देखो ये गलत काम है मत करो, ये अल्लाह सुबहानहु ताला की नाराजगी का बात है, अल्लाह सुबहानहु ताला आज नहीं कल भी रिस्क देगा, तुम इतने ज्यादा वो मत हो जाओ इस चीज के दुनियावी फायदे के लिए। ये इनको बार बार नसीहत कर रहे थे। अल्लाह सुबहानहु ताला ने इनमें से दो गिरोह को अजाब में पकड़ लिया, किसको, जो मछलियां पकड़ रहे थे और जो मछलियां नहीं पकड़ रहे थे। नहीं पकड़ने वालों को क्यों पकड़ लिया भाई, वो तो नहीं पकड़ रहे थे, वो तो गुनाह नहीं कर रहे थे, गुनाह तो नहीं कर रहे थे, लेकिन गुनाह करते हुए देख कर क्या हुए हुए थे, हल्के में लिया हुआ था उस गुनाह को, और क्या कह रहे थे कि जो कर रहे हैं उनको करने दो, हमें क्या पड़ी है, हम क्यों बोले भाई, हम अपने अपनी जबान क्यों खराब करें, हम उनके सामने, हम तो गुड बुक में रहना चाहते हैं सबकी, हम क्यों उनके बुरे बने, हम नहीं कहेंगे। तो ये मामला नहीं होना चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें उम्मत वसत कहा, क्यों कहा, इसलिए कि हम बड़े, हमारे ऊपर चार चांद लगे हुए हैं, सर के ऊपर ताज लगा हुआ है, हमारी चार आंखें हैं दो नाके हैं, ऐसा है नहीं, इसलिए नहीं उम्मते वस्त कहा कि हमारे अंदर कोई स्पेशल एक्स्ट्रा कैरेक्टर्स हैं, क्वालिटीज हैं, बल्कि इसलिए कहा क्योंकि ये उम्मत अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर करने वाली है, यानी नेकी का हुक्म देने वाली है, बुराइयों से रोकने वाली है। तो जब तक उम्मत में ऐसे लोग बाकी रहेंगे जो नेकी का हुक्म देते रहेंगे, बुराई से रोकते रहेंगे, तब तक अल्लाह रब्बुल इज्जत बड़े अजाब में नहीं पकड़ेंगे। जहां लोगों ने इस काम को छोड़ दिया, जैसे बनी इसराइल की बस्ती में एक शख्स था, उसने जब
80 साल तक की, 80-70 कहा जाता है उसकी उम्र थी, और वो इबादतें करता रहता था। अजाब का हुक्म आया, जिब्रील अलैहि सलाम ने कहा या अल्लाह 80-70 साल से एक आदमी तेरे तेरे आगे सजदे में पड़ा हुआ, इबादतों में पड़ा हुआ है। अल्लाह ने कहा वहीं से अजाब को शुरू करो, अपनी इबादतों में लगा हुआ है। लोगों में किस कदर बुराइयां फैल गई, इसको ये तौफीक नहीं थी कि जाके लोगों को बुराइयों से रोक देता। देखिए बुराइयों से रोक देना अलग बात है और उनका रुक जाना अलग बात है। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि वो रुक ही जाएंगे तुम्हारी बुराइयों को रोकने से, तुम अपने हिस्से का काम किए जाओ, लोगों को हुक्म दिए जाओ, लोगों को तलकीन करते रहो, वो हिदायत पर आए ना आए तुम्हारी हुज्जत कायम हो गई कि तुमने अपनी जिम्मेदारी अदा कर दी। फिर अल्लाह इसके बारे में सवाल नहीं करेगा कि तुमने तो इनसे कहा था ये क्यों नहीं हिदायत पर आए। अल्लाह हिदायत का सवाल नहीं करेगा, अल्लाह पहुंचाने का सवाल करेगा। तो हमसे भी अगर हम पर कोई इल्म आ गया है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत हमसे भी सवाल करेगा कि क्या हमने उसे पहुंचा दिया या नहीं, या लोगों को बुराइयां करते हुए देखा और ये कि मेरे से बात खराब हो जाएगी तो मैं ना कहूँ, ऐसा नहीं मामला होना चाहिए। यानी हिकमत होना चाहिए, किसी की दिल आजारी नहीं होना चाहिए। देखिए एक मामला तो यह है कि आप किसी को कहे अरे तुम नमाजें नहीं पढ़ती, तुम्हें पक्की जहन्नमी हो, तुमने तो कबीरा गुनाह कर डाला, तुमसे बड़ा काफिर तो कोई है नहीं। एक ये रवैया है, एक ये रवैया है कि आप उसके दिल में अल्लाह रब्बुल इज्जत की इतनी रिस्पेक्ट, इतनी मोहब्बत पैदा कर दें कि वो रह ही ना पाए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने सजदा करे। तो दोनों में, एक में हिकमत है और एक में जहालत का पहलू शामिल है। तो अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सहाबा कराम को भेजा करते थे किसी शहर में तो क्या कहते थे, लोगों को खुशखबरियां सुनाना, लोगों को डराना नहीं, लोगों के लिए आसानियां पैदा करना, उनके लिए मुश्किलात खड़ी ना कर देना, यानी लोगों के लिए आसानी के मिसदे सुना उस तरीके से कि लोग उस तरफ मायल हों, ना कि और डर के पीछे हट जाए। तो यहाँ पर हमें सीख इस वाक्य से मिलती है कि अमल भी करना है, लोगों के लिए भी खैर ख्वाही का पहलू हमारे दिलों में, हमारे जहनों में, हमारी उसमें शामिल होना चाहिए कि हम लोगों के लिए भी फिक्रमंद हों। खाली अकेले जन्नत में जाके क्या करेंगे जब लोग नहीं होंगे साथ में, हम चाहते हैं ना कि हमारे सारे लोग हमारे साथ हों जन्नत में, तो इसीलिए उनके फिक्रमंद भी होना है। फिर जब वो पूरी सरकशी के साथ वही काम किए चले गए जिसे उन्हें रोका गया था, तो हमने कहा कि बंदर को जाओ जलीलो खार होकर, यानी उनके चेहरे बिगाड़ दिए गए। और याद करो जबकि तुम्हारे रब ने ऐलान कर दिया कि वो कयामत तक बराबर ऐसे लोग बनी इसराइल पर मुसल्लत करता रहेगा जो इनके को बदतरीन अजाब देंगे। अब देख लें हिटलर ने क्या मामला किया था, ये बनी इसराइल ही लोग थे ना, तो इन पर कई मरतबा ऐसे अजाब आ चुके थे। नेबुकदनेज़र ने इनके ऊपर हमला किया था, फिर रोमन्स ने इनके ऊपर हमला किया था, बदतरीन तरीके से लाखों लाखों तादाद में इनको कत्ल किया गया था, लाखों की तादाद में इनको कैदी बनाया गया था। यकीनन तुम्हारा रब सजा देने में तेज दस्त है और यकीनन वो दरगुजर और रहम से भी काम लेने वाला है। हमने इनको जमीन में टुकड़े टुकड़े करके बहुत सी कौमों में तकसीम कर दिया, कुछ लोग इनमें नेक थे और कुछ इससे मुख्तलिफ, और हम इनको अच्छे और बुरे हालात से आजमाइश में मुब्तला करते रहे कि शायद ये पलट आए। फिर अगली नस्लों के बाद ऐसे नाखल्फ लोग इनके जानशीन हुए जो किताब इलाही के वारिस होकर इसी दुनियाए दनी के फायदे समेटते रहे और कह देते हैं कि तवक्का है कि हमें माफ कर दिया जाएगा। देखिए अल्लाह ने बता दिया कि जो दुनिया में पड़े रहते हैं, दुनिया ही को अपना क्या कर लिया है ठिकाना, और दुनिया ही के क्या करते हैं वतन और फर्ज की शहवतों को बस और जरूरतों को पूरा करते हैं, अल्लाह के कलाम की तरफ कोई उनका रुझू नहीं। देखिए हमारी भी जिंदगी आप देखते आ रहे होंगे कि कुछ सदियों से हमारी सदियों में ही यही चला आ रहा है, लोगों की जिंदगी का क्या मामूल हुआ करता है, बड़े हो जाना, फिर उसके बाद शादी हो जाना, फिर उसके बाद बच्चों को की परवरिश कर देना, उनको अच्छे स्कूल में डाल देना, फिर उनको डॉक्टर इंजीनियर बना देना, फिर मर जाना, यही रह गया है ना, कोई और हमारी जिंदगी का मकसद ही नहीं रहा है। अल्लाह सुभानहु तआला ने क्या मकसद हमें देकर भेजा था, हम सब उससे गाफिल हुए, मतलब सारी एक मुंह से यही जिंदगी यही इसी रविश पर चली आ रही है। अल्लाह ने फरमाया इसी दुनिया दनी के फायदे समेटते रहे और कह देते हैं कि तवक्का है कि हमें माफ कर दिया जाएगा। ऐसे ही माफ कर देगा अल्लाह, बगैर किसी अमल के, बगैर मकसद जिंदगी को हासिल किए हुए अल्लाह ऐसे ही माफ कर देगा। और अगर वही मता दुनिया फिर सामने आती है तो फिर लपक कर उसे ले लेते हैं। क्या इनसे किताब का अहद नहीं लिया जा चुका है कि अल्लाह के नाम पर वही बात कहें जो हक हो, और ये
खुद पढ़ चुके हैं जो किताब में लिखा है, आखिरत की कयाम गाह तो खुदा तर्स लोगों के लिए ही बेहतर है। क्या तुम इतनी सी बात नहीं समझते? जो लोग किताब की पाबंदी करते हैं और जिन्होंने नमाज कायम की है, यकीनन ऐसे नेक किरदार लोगों का अजर हम जाय नहीं करेंगे। उन्हें वो वक्त भी कुछ याद है जबकि हमने पहाड़ को हिलाकर इन पर इस तरह छा दिया था कि गोया वो छतरी है और ये गुमान कर रहे थे कि वो इन पर आ पड़ेगा। यानी अल्लाह सुबहानहु ताला ने जो तूर पहाड़ इनके सर पर उठा लिया था कि बोलो मानते हो क्या नहीं, किताब को थामते हो क्या नहीं, तो सारों ने क्या कहा था, अल्लाह अल्लाह रख दे इस पहाड़ को, हम क्या करते हैं तेरी बातों को मानते हैं। समीअना व अतैना, बाद में क्या मामला हुआ, समीअना व अतैना, फिर नाफरमानी पर उभर आए। ये गुमान कर रहे थे कि वो इन पर आन पड़ेगा और उस वक्त हमने उनसे कहा था कि जो किताब हम तुम्हें दे रहे हैं उसे मजबूती के साथ थामो और जो कुछ इसमें लिखा है उसे याद रखो, तवक्का है कि तुम गलत रवि से बचे रहोगे। और ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोगों को याद दिलाओ वो वक्त जब तुम्हारे रब ने बनी आदम के पुश्तों से इनकी नस्लों को निकाला था और उन्हें खुद इनके ऊपर गवाह बनाते हुए पूछा था, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। अच्छा, अब देखें ये जो यहाँ पर बात आ रही है अलस्तु बिरब्बिकुम, इसको अहदे अलस्त कहा जाता है। अहदे अलस्त यानी वादे अलस्त। यहाँ पर अल्लाह सुबहानहु ताला ने सारी दुनिया में जितने लोग आने वाले हैं कयामत तक, सबकी रूहों को क्या किया, जमा किया, सबकी रूहों को जमा करके उनसे एक वादा लिया, एक अहद लिया, अलस्तु बिरब्बिकुम। तो हम सब ने क्या कहा, कौलू बला व शहीदना, हम सब ने कहा या रब तू ही हमारा रब है, हम तो गवाही देते हैं इस बात की। आज हमें याद है वो ऐसा कोई वादा हमने किया था, हम तो सारे उस वादे को भूल चुके हैं। देखें अल्लाह सुबहानहु ताला ने उसी वादे को यहाँ पर याद दिलाया कि तुम सब मुझसे वादा करके आए हो। हम भूल जाया करते हैं, इंसान भूल जाता है, इसीलिए अल्लाह सुबहानहु ताला याद दिलाता है। अब हम कहेंगे हमसे कब लिया गया था वादा, अरे ऐसा तो कोई मंजर ऐसा हमारी जहनों में भी नहीं आता। तो क्या हमें, हम जब पैदा हुए थे, जब हमारी माए हमें इस दुनिया में लेकर आई थी, तो हम क्या ये कह रहे थे, अरे बड़ा सख्त दिन था मेरी माँ पर भी और मेरे ऊपर भी। क्या हमें याद है वो दिन की सख्ती हमारे ऊपर कैसी गुजरी थी? या फिर हमें याद है कि हमने कहा था कि नहीं नहीं मैं तो माँ इनको जब ही मानूंगी जब हमारा डीएनए टेस्ट होगा। हमने तो मान लिया ना अपनी माँ को, माँ मान लिया जब बताया गया, लोगों ने बताया ना कि ये तुम्हारी वालदा है, हमने देखा वो हमें पाल रही है, पोस रही है, हमें खिला रही है, पिला रही है, तो हमने उनको माँ कहना शुरू कर दिया। हमने हमने कोई उसका प्रूफ तो नहीं मांगा। लोग रब के बारे में प्रूफ मांगना शुरू कर देते हैं जब रब खुद कह रहा है कि मैं तुम्हारा रब हूँ और मैं तुम्हें वादा याद दिला रहा हूँ। तो यहाँ पर अल्लाह सुबहानहु ताला ने वो वादा जो कि हम भूल चुके हैं, बहुत सी बातें हम दुनिया में भूल जाते हैं, तो हमें जब याद दिलाया जाता है याद आ जाती है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत भी हमें वो वादा जो हमने किया था उसे याद दिला रहा है कि देखो मैंने तुमसे वादा लिया था, बनी नौ आदम से पूरी नौए इंसानी से वादा लिया था कि क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। सबने बढ़ चढ़ कर क्या कहा था, हाँ हाँ रब तू ही रब है, हम तो गवाही देते हैं उस पर। उन्होंने कहा जरूर आप ही हमारे रब हैं, हम इस पर गवाही देते हैं। ये हमने इसलिए किया कि कहीं तुम कयामत के रोज ये ना कह दो कि हम तो इस बात से बेखबर थे। हम कहते हैं ना हमें तो खबर ही नहीं है इस बात की। या ये ना कहने लगो कि शिर्क की इब्तिदा तो हमारे बाप दादा ने हमसे पहले की थी और हम बात को इनकी नस्ल से पैदा हुए थे, फिर क्या आप हमें इस कसूर से पकड़ते हैं जो गलत कार लोगों ने किया था। यानी कि लोग यूं अपने गुनाहों का ब्लेम गेम, ये इसने किया था इसकी वजह से मैंने ये किया। अल्लाह ने सबको शऊर दिया, अल्लाह ने सबको हिदायत की, कहीं ना कहीं उसके उसके पास हिदायत आती है, ये बात अलग है। वो लेने से इनकार कर दे और फिर क्या करना शुरू कर दे, लोगों पर इल्जाम तराशने लगे। देखो इस तरह हम निशानियां वाज़ह तौर पर पेश करते हैं और इसलिए करते हैं कि ये लोग पलट आए। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनके सामने उस शख्स का हाल बयान करो जिसको हमने अपनी आयात का इल्म अता किया था मगर वो इनकी पाबंदी से निकल भागा, आखिरकार शैतान उसके पीछे पड़ गया, यहाँ तक कि वो भटकने वालों में शामिल होकर रहा। अगर हम चाहते तो उसे उन आयतों के जरिए से बुलंदी अता करते मगर वो तो जमीन ही की तरफ झुक कर रह गया और अपनी ख्वाहिश नफ्स ही के पीछे पड़ा रहा। लिहाजा इसकी हालत कुत्ते की सी हो गई कि तुम इस पर हमला करो तब भी जबान लटकाए रहे और उसे छोड़ दो तब भी जबान लटकाए रहे। यही मिसाल उन लोगों की है जो हमारी आयात को झुटलाते हैं, तुम ये हिकायात उनको सुनाते रहो शायद कि ये कुछ गौर व फिक्र करे। यानी अल्लाह सुबहानहु ताला ने उन लोगों के बारे में बता दिया जिनको हर हाल में बस दुनिया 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 ही चाहिए और वो अल्लाह रब्बुल इज्जत से ना मुलाकात के शौक रखते हैं ना आखिरत का ही उनको कुछ खौफ हो खौफ है। तो अल्लाह ने फरमाया
कि ऐसे लोग क्या हैं, सिर्फ इसी में पड़े रहते हैं, वो सिर्फ अपनी ख्वाहिशात को पूरा करते रहते हैं और सिर्फ दुनिया ही उनके आगे सबसे अहम होती है। तो अल्लाह ने यहाँ पर इसके मुतालिक फरमाया कि तुम्हारी जिंदगी जो है सिर्फ दुनिया के लिए नहीं रह गई है, दुनिया भी कमाओ, दुनिया हासिल करने से नहीं मना किया है अल्लाह ने, लेकिन दुनिया अल्लाह के अहकाम की ताबे होना चाहिए। अगर हम चाहते तो उसे बड़ी ही बुरी मिसाल है ऐसे लोगों की जिन्होंने हमारी आयात को झुठलाया और वो आप अपने ही ऊपर जुल्म करते रहते हैं, जिसे अल्लाह हिदायत बख्शे बस वही राह रास्त पर है और जिसको अल्लाह अपनी रहनुमाई से महरूम कर दे वही नाकाम और नामुराद होकर रहता है। और ये हकीकत है कि बहुत से जिन और इंसान ऐसे हैं जिनको हमने जहन्नम ही के लिए पैदा किया है, इनके पास दिल है मगर वो इनसे सोचते नहीं है, इनके पास आंखें हैं मगर वो इनसे हक नहीं देखते, और इनके पास कान है मगर वो उससे सुनते नहीं है, किस चीज को हक को नहीं सुनते, वो जानवरों की तरह हैं बल्कि इनसे भी ज्यादा गए गुजरे, ये वो लोग हैं जो गफलत में खोए गए हैं। यानी अल्लाह सुबहान व तआला ने बता दिया कि जो आंखों और दिल और कान जो हिदायत के जरिए हैं इनको बंद करके बैठ जाते हैं, अल्लाह सुबहान व तआला ने इनको क्या कहा, ये जानवरों से भी बदतर हैं, और ऐसे लोग क्या हैं, हिदायत से महरूम रहेंगे और वो जहन्नम में जाने वाले हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत से क्या होना चाहिए, अभी हमने कहा ना खौफ और रजा के दरमियान हमारी जिंदगियां होना चाहिए, हमें डरते भी रहना चाहिए, हम नहीं जानते कि आगे का क्या मामला है, हमारी मौत कब होगी, किस हाल में मौत होगी, तो अल्लाह से हमेशा दुआ करें कि अल्लाह हिदायत पर खात्मा अता फरमा, इस्लाम पर खात्मा अता फरमा, ईमान पर खात्मा अता फरमा, कलमे पर खात्मा अता फरमा, क्योंकि अल्लाह ने क्या फरमा दिया, कुछ जिनों इंसान को तो पैदा ही जहन्नम के लिए किया गया है। ऐसा बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्होंने क्या किया, दुनिया की जिंदगी जब उनके पास फरावानी के साथ आ गई तो अल्लाह के दीन से वो फिर गए, तो अल्लाह से दुआ करते रहे, अल्लाह अपने दीन पर जब तूने जमा दिया, हिदायत दे दी है, अब इसके बाद हमारे दिलों को टेढ़ा ना फरमाना। अल्लाह अच्छे नामों का मुस्तहिक है, इसको अच्छे ही नामों से पुकारा करो, यानी अल्लाह ने जो नाम अपने लिए बता दिए हैं उसी नाम से उसको पुकारा जाएगा, अब उसे निर्वाण भगवान ऐसे किसी नाम से नहीं पुकारा जाएगा, फिर ये इसके सिफात में क्या हो जाएगा, शिर्क हो जाएगा। तो अल्लाह ने फरमाया जो अस्माए हुस्ना है उसी नाम से उसको पुकारा जाए, और वो कहाँ से हमें मिलते हैं, अहदीस से हमें मिलते हैं, कुरान करीम से हमें मिलते हैं, उसकी उसी सिफात से उन्हें पुकारा जाए। इसको अच्छे ही नामों से पुकारो, उन लोगों को छोड़ दो जो उसके नाम रखने में रास्ते से मुनहरिफ हो जाते हैं, जो कुछ वो करते हैं इसका बदला वो पाकर रहेंगे। हमारी मखलूक में एक ग्रोह ऐसा भी है जो ठीक ठीक हक के मुताबिक हिदायत और हक ही के मुताबिक इंसाफ करता है, रहे वो लोग जिन्होंने हमारी आयात को झुटला दिया है, तो उन्हें हम बतदरीज ऐसे तरीके से तबाही की तरफ ले जाएंगे कि उन्हें खबर तक ना होगी। मैं इनको ढील दे रहा हूँ, मेरी चाल का कोई तोड़ नहीं है, और क्या इन लोगों ने कभी सोचा नहीं, इनके रफीक पर जुनून का कोई असर नहीं है, वो तो एक खबरदार है जो बुरा अंजाम सामने आने से पहले साफ साफ मुतनब्बे कर रहा है। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई जुनून तारी नहीं है, हर वो शख्स जो हक की बात कहेगा लोग उसको कहेंगे पागल है, ये मजनून है, इसकी ये बात है, इसकी ये बात है। तो अल्लाह सुबहानहु तआला ने फरमाया कि ऐसे लोग जो हक की बात करते हैं वो मजनून नहीं है, बल्कि अल्लाह सुबहानहु तआला ने उनको राहे हक पहुंचाने के लिए अपने लिए चुना है। क्या उन लोगों ने आसमान और जमीन के इंतजाम पर कभी गौर नहीं किया, और किसी चीज को भी जो खुदा ने पैदा की है आंखें खोल कर नहीं देखा, और क्या ये भी उन्होंने नहीं सोचा कि शायद इनकी मोहलत जिंदगी पूरी होने का वक्त करीब आ लगा हो। फिर आखिर पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस तंबीह के बाद और कौन सी बात ऐसी हो सकती है जिस पर ये ईमान लाएंगे, यानी कि नबी और कुरान के जरिए से भी अगर कोई हिदायत नहीं पा सकता तो फिर वो भूल जाए कि दुनिया की किसी भी चीज से वो हिदायत पाएगा, फिर वो हिदायत नहीं पा सकता। यानी नबी को देख रहे हो, कुरान को देख रहे हो, फिर भी अगर तुम सीधी राह पर नहीं आ सकते तो फिर इन लोगों का कुछ नहीं किया जा सकता। जिसको अल्लाह रहनुमाई से महरूम कर दे, यानी अल्लाह ने फिर ऐसे लोगों के लिए महरूमी चुन ली है, उसके लिए फिर कोई रहनुमा नहीं है, और अल्लाह उन्हें इनकी सरकशी ही में भटकता हुआ छोड़ देता है। ये लोग तुमसे पूछते हैं कि आखिर वो कयामत की घड़ी कब नाजिल होगी, यानी सुनते आ रहे हैं कयामत आएगी, मक्का में रहते हुए 13 साल हो गए, कब कयामत आएगी, यानी इस बात के ऊपर क्या समझ रहे थे, झूठी बात है। इसका इनसे कहो
इसका इल्म मेरे रब ही के पास है, उसे अपने वक्त पर वही जाहिर करेगा, आसमानों और जमीन में वो बड़ा सख्त वक्त होगा, वो तुम पर अचानक आ जाएगी। यानी तुम जिस कदर उसको आसान और इजी ले रहे हो, वो उस कदर वो सख्त और इंसानों को मकबूत कर देने वाला, इंसान अपने होशो आवाज को खो देने वाला वो वक्त होगा। ये लोग इसके मुतालिक तुमसे इस तरह पूछते हैं गोया कि तुम इसकी खोज में लगे हुए हो। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो जैसे कोई काम ही नहीं है, बस वो कयामत की ही खोज में लगे हुए हैं। मगर अक्सर लोग इस हकीकत से ना वाकिफ है, यानी नबी का काम ये तो नहीं था कि वो कयामत का वक्त बताएं, बल्कि वो तो बशीर और नजीर बनाकर भेजे गए हैं, लोगों को हिदायत देने के, हिदायत का मिज़दा सुनाने के लिए भेजे गए हैं। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो मैं अपनी जात के लिए किसी नफे और नुकसान का इख्तियार नहीं रखता, अल्लाह ही है, जो कुछ चाहता है वो होता है, और अगर मुझे गैब का इल्म होता तो मैं बहुत से फायदे अपने लिए हासिल कर लेता और मुझे कभी कोई नुकसान ना पहुंचता। मैं तो महज एक खबरदार करने वाला और खुशखबरी सुनाने वाला हूँ उन लोगों के लिए जो मेरी बात माने। यानी नबी ने बता दिया कि मुझे भी कामिल गैब का इल्म नहीं है, इल्ला ये कि मेरा रब मुझे कुछ बता दे। वो अल्लाह ही है जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया और उसी के जिन से इसका जोड़ा बनाया, यानी आदम अलैहि सलाम से पैदा किया, अम्मा हवा को बनाया ताकि इसके पास सुकून हासिल करे। अल्लाह अकबर। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि मर्द को, यहाँ पर स्कॉलर्स कहते हैं ज़ौज, ज़ौज का जो तर्जुमा आता है वो मर्द या शोहर या बीवी दोनों के लिए आता है। अरबी जबान में ज़ौज का तर्जुमा आता है स्पाउस के लिए। स्पाउस यानी अगर औरत है तो उसका शोहर और मर्द है तो उसकी बीवी को ज़ौज कहा जाता है। लेकिन चूंकि यहाँ पर ज़ौजा के बाद हा का सीगा आया है, हा जो होता है सिर्फ और सिर्फ औरतों के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो यहाँ पर कहा गया उसकी बीवी, और अल्लाह ने कहा कि उसकी बीवी को उसके सुकून का बाइस बनाया। कितना बड़ा कॉम्प्लीमेंट है ना अल्लाह सुबहान ताला औरतों को दे रहे हैं। ये नहीं कहा मर्दों को औरतों के सुकून के लिए बनाया, अल्लाह ने कहा औरत को, बीवी को शौहर के सुकून के लिए बनाया है। वो जो पीस, वो जो ट्रांक्विलिटी, वो जो सुकून है, वो अल्लाह ने कहाँ पर रख दिया? एक तो जन्नत में रख दिया और फिर दूसरा दुनिया में कहाँ रख दिया? शौहर के लिए उसकी बीवी में रख दिया। अब देखें किस तरह से औरत जो है शौहर के सुकून का बायस बन सकती है हर चीज में, और इसमें कंसेंसस ऑफ स्कॉलर है कि सबका इस बात पर इत्तेफाक है कि यहाँ पर औरतों ही की बात हो रही है, और अल्लाह सुबहानो ताला ने यहाँ पर औरतों को एक बहुत बड़ा ऑनर और कॉम्प्लीमेंट दिया है कि औरतें अपने शोहरों के सुकून का बास हैं। कैसे बन सकती है औरत सुकून का, शोहर के सुकून का बास? कि वो उसके गुस्से में उसके सुकून का बास बने, वो परेशान हो उसको कंसोल करे, वो मशवरा, जब वो उससे मशवरा तलब करे, मशवरा दे, उसकी मदद करे, तो ये सारे मामलात में वो उसके सुकून का बास बन सकती है। दुनियावी दीनी तमाम मामलात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो जौजा थी हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर मौके पर सुकून का बास बनी। कैसे? क्योंकि हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अनहा जो थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे ज्यादा हम मिजाज थी, सबसे ज्यादा मिजाज शनास औरत थी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिजाज को समझ लिया करती थी। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आया करते थे, दाखिल हुआ करते थे, तो वो पहचान लिया करती थी। मतलब यहाँ पर औरतों को तरबियत दी जा रही है कि अपने शोहरों की एंट्री से भी उनको पहचान लिया। अगर वो चाबी घुमाते हुए आ रहे हैं तो पहचान लो कि किस मूड में वो, अगर बैग लटकाए हुए आ रहे हैं, मुंह लटका हुआ है तो पहचान लो, तो उस हिसाब से उनके साथ ट्रीट करो मामलात को। और हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा, देखिये जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली मर्तबा वही नाजिल हुई तो हजरत खदीजा ने और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डरे हुए, सहमे हुए और पसीना शराबूर थे पसीने में, और आकर जम्बिलूनी जम्बिलूनी कह रहे मुझे चादर उड़ा दो, चादर उड़ा दो। हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने क्या किया? तलवार लेकर निकल गई या क्या किया था मामला कि बाहर दरवाजे पर पहरा देने खड़ी हो गई? नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुरसुकून कर दिया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मामले में, किसी जंग पर जाते हैं, किसी भी ऐसी बात में जिसमें खौफ और खतर होता, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डर रहे होते, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई खदशा होता, तो हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुकून दे देती थी अपने अल्फाज के जरिए से, अपने कंट्रोल किया करती थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुकून दे देती थी। तो यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहु ताला बता रहे हैं कि अगर एक औरत अपने शौहर की मिजाज शनास हो जाती है, उसके मिजाज को पहचानने लग जाती है, तो वो उसके लिए सबसे बड़ा सुकून का बायस हो जाती है।
तो देखें हर वक्त ऐसा नहीं होगा कि आप बड़ी सी वो बटरफ्लाई बनकर आ जाएं और शौहर बैठा हुआ है और वो लैपटॉप में काम कर रहा हुआ है और आकर आप कह रहे हैं शौहर मैं कैसी लग रही हूँ, और वो कहें बेगम आप बहुत अच्छी लग रही हैं, वो अपने कामों में मसरूफ है और उसका जो कंपनी में लॉस हो गया है और आप उसे आके अपनी तारीफें करवाने के लिए बैठे, ये मिजाज नहीं है। यानी आप अपने शौहर के बातों से, उसके एक्शन से, उसके चलने के तरीके से, उसके घर में एंट्री से उसको पहचाने कि अब इसको किस चीज की बात, कौन सी बात है जो इसको पुरसुकून कर सकती है। और अल्लाह ने फरमाया ये सिर्फ बीवी में रखा गया है कि वो शौहर को क्या कर सकती है, पुरसुकून कर सकती है। और जब शौहर पुरसुकून होगा बीवी खुद ब खुद, और शौहर जो होगा बीवी को पुरसुकून कर देगा। तो यहाँ पर अल्लाह सुबहान तआला ने औरतों को ऑनर दिया, और भी बहुत सारी इसकी मतलब इसकी तचरी है, अभी हम इस पर इतने पर ही इस्तेफा करते हैं। यहाँ पर फिर आगे फरमाया गया कि जोड़ा बनाया ताकि उसके पास सुकून हासिल करे, फिर जब मर्द ने औरत को ढांक लिया तो इस उसे एक खफीफ सा हमल रह गया। तो हमने आपको बताया तीन चीजों में सुकून रख दिया गया, जन्नत में रखा गया है, अल्लाह सुबहान तआला ने अपने कुरान में, अपने कलाम में, अपने जिक्र में दिलों का सुकून रखा है, और मर्दों के लिए औरतों में सुकून रख दिया गया है। फिर फरमाया कि फिर उसके लिए उसका हमल ठहर गया, यानी औलाद के ताल्लुक से बात आ रही है, जिसे लिए लिए वो चलती फिरती ही रही, फिर जब वो बोझल हो गई तो दोनों ने मिलकर अल्लाह अपने रब से दुआ की कि अगर तूने हमको अच्छा सा बच्चा दिया तो हम तेरे शुक्रगुजार होंगे। यानी अल्लाह सुबहान व तआला यहाँ पर हमें तरबियत कर रहे हैं कि जब अपनी औलाद के लिए दुआ करो तो ये ना कहो कि अल्लाह मेरा फरमाबरदार बना दे, इसको बुढ़ापे का सहारा बना दे, ये बड़े होकर डॉक्टर बन जाए, ये बन जाए। दुआ करने का ये तरीका है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत से कहें या रब मेरी औलाद को अपना फरमाबरदार बना ले। जब वो अल्लाह के फरमाबरदार हो जाएंगे अल्लाह खुद उनको इस बात की हुक्म दे देगा, इस बात की उनके अंदर बोझ कर देगा, हल्का कर देगा इस बात को कि वो तुम्हारे खुद फरमा बरदार हो जाएंगे। जब वालिदैन अल्लाह का हक याद दिलाते हैं अल्लाह वालिदैन का हक खुद ब खुद याद दिला देता है। यानी बच्चों को, अपनी औलादों को अल्लाह की पहचान करवाएं, अपनी पहचान ना करवाएं, आपकी पहचान अल्लाह खुद करवा देगा। अपने रब से दुआ करें कि सोले औलाद दें तो हम तेरे क्या हो जाएंगे, शुक्रगुजार हो जाएंगे। मगर जब अल्लाह ने इनको एक सही और सालिम बच्चा दे दिया तो वो इसकी बख्शिश और इनायत में दूसरों को इसका शरीक ठहराने लगे। अल्लाह बहुत बुलंद और बरतर है इस मुशरिकाना बातों से जो ये लोग करते हैं कि मेरा बच्चा, मेरी औलाद हो जाएगी। जब औलाद नहीं हो रही थी जब तक अल्लाह अल्लाह अल्लाह, जब औलाद हो गई तो फिलहाल उस शख्स ने किया, मेरे इनकी दुआ से हो गया, इनके इनके हाथ रखने से और इनके ये करने से और इनके इस वजीफे से। तो यहाँ पर अल्लाह ने कहा कि जब अल्लाह नेमत दे देता है और नेमत में फिर तुम किसी और को शरीक कर देते हो तो तुमने क्या कर दिया, अल्लाह के साथ बदतरीन मुशरिकाना रवैया इख्तियार किया। कैसे नादान है ये लोग के उनको खुदा का शरीक ठहराते हैं जो किसी चीज को भी पैदा नहीं करते बल्कि खुद पैदा किए हुए हैं, जो ना इनकी मदद कर सकते हैं और ना अपनी आप अपनी मदद ही पर कादिर हैं, पैदा किए हुए हैं जो ना इनकी मदद कर सकते हैं और ना आप अपनी मदद ही पर कादिर हैं। सीधे अगर तुम इन्हीं सीधे राह आने की दावत दो तो वो तुम्हारे पीछे ना आएंगे, तुम ख्वाह उन्हें पुकारो या खामोश रहो दोनों सूरतों में तुम्हारे लिए यकसा ही है। तुम लोग खुदा को छोड़कर जिन्हें पुकारते हो वो तो महज बंदे हैं जैसे तुम बंदे हो, इनसे दुआएं मांग देखो ये तुम्हारी दुआओं का जवाब देंगे। अगर इनके बारे में तुम्हारे ख्याल सही हैं, क्या ये पांव रखते हैं कि इनसे चले, क्या ये हाथ रखते हैं कि इनसे पकड़े, यानी बुतों के बारे में बताया जा रहा है, क्या ये आंखें रखते हैं कि उनसे देखें, क्या ये कान रखते हैं कि उनसे सुने। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कहो कि बुला लो अपने ठहराए हुए शरीकों को, फिर तुम सब मिलकर मेरे खिलाफ तदबीरें करो और मुझे हरगिज मोहलत ना दो। मेरा हामी और नासिर वो खुदा है जिसने ये किताब नाजिल की है और वो नेक आदमियों की हिमायत करता है। यानी यहाँ पर ये बता दिया गया कि जब अल्लाह सुबहान ताला किसी का हामी और नासिर हो जाए सारी दुनिया भी उसके खिलाफ हो जाएगी तो उसको रत्ती भर नुकसान नहीं पहुंचा सकते, बखिलाफ इसके कि तुम जिन्हें खुदा को छोड़कर पुकारते हो वो ना तुम्हारी मदद कर सकते हैं और ना खुद अपनी मदद ही करने के काबिल हैं, बल्कि अगर तुम उन्हें देखो उन्हें सीधी राह पर आने के लिए कहो तो वो तुम्हारी बात सुन भी नहीं सकते। बज़ाहिर तुमको ऐसा नजर आता है कि वो तुम्हारी तरफ देख रहे हैं
यानी उनकी आंखें तुमने ऐसी बना ली हैं जैसे वो तुम्हारी तरफ देख रहे हैं, हालांकि वो ना तुम्हारी बात सुनते हैं ना तुम्हें देखते हैं। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नरमी और दरगुजर का तरीका इख्तियार करो, मारूफ की तलकीन किए जाओ और जाहिलों से ना उलझो। अगर कभी शैतान तुम्हें उकसाए तो अल्लाह की पनाह मांगो, वो सब कुछ सुनने और जानने वाला है। यानी अल्लाह सुब्हान व तआला यहाँ पर बयान कर रहे हैं कि अगर कोई शिर्क की रविश इख्तियार करता है आपके खानदान में भी, आपके रिश्तेदारों में भी, तो आपने क्या करना है, उनको छोड़ नहीं देना, तर्क नहीं करना है, बल्कि क्या करते रहना है, उनको नेकी का हुक्म देते रहना है हिकमत से और बुराई से रोकते रहना है। हकीकत में जो लोग मुत्तकी हैं उनका हाल तो ये होता है कि कभी शैतान के असर से कोई बुरा ख्याल अगर उन्हें छू भी जाता है तो वो फौरन चौकन्ने हो जाते हैं और फिर उन्हें साफ नजर आने लगता है कि उनके लिए सही तरीके कार क्या है। रहे उनके लिए उनके यानी शयातीन के भाई बंद, तो वो उन्हें इनकी कजरवि में खींचने के लिए चले जाते हैं, खींचे चले जाते हैं और उन्हें भटकाने में कोई कसर उठा नहीं रखते। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब तुम इन लोगों के सामने कोई निशानी यानी मौजजा पेश नहीं करते तो ये कहते हैं कि तुमने अपने लिए कोई निशानी क्यों ना इंतखाब कर ली। इनसे कहो, मैं तो सिर्फ उस वही की पैरवी करता हूँ जो मेरे रब ने मेरी तरफ भेजी है। ये बसीरत की रोशनियां हैं, यानी ये एक विजन देने वाली बातें हैं, ये एक इंसान को सही राह देने वाली बातें हैं तुम्हारे रब की तरफ से, और हिदायत और रहमत है उन लोगों के लिए जो इसे कबूल करें। जब कुरान तुम्हारे सामने पढ़ा जाए तो उसे तवज्जो से सुनो और खामोश रहो, शायद के तुम पर भी रहमत हो जाए। यानी अल्लाह सुबहान तआला ने बता दिया, कुरान जब पढ़ा जाए तो ऐसा ना हो कहीं तुम्हारी जबानें क्या हो जाएं, तुम्हें बहरा कर दें। इंसान जब कुरान पढ़ा जा रहा है तो अपनी जबानों को बंद कर ले। ये जो अनफितू का जो मतलब होता है ना, जो इंग्लिश में शट अप जिसको कहा जाता है, बिल्कुल वही तर्जुमा है अरबी जबान में, ये बिल्कुल शट योर माउथ और शट जो भी तुम्हारे जो काम है उनको, काम ना भी छोड़ो तो अपने कानों को कम अज कम खुले रखो और अपने दिल और दिमाग खोल कर अपनी जबानों को बंद करके कुरान करीम को सुनो। अल्लाह ने फरमाया फिर तुम पर रहम किया जाएगा। ऐसा ना हो कि हम कैसे चला दें और सीडी लगा दें और कुरान की आयतें पढ़ी जा रही हैं और हम क्या कर रहे हैं, अपने बातों में लगे हुए, मजबूर लगे हुए। वो 100-200 रुपए की सीडी नहीं है, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की आसमानी किताब है जिसके कलमात आप तक पहुँचाए जा रहे हैं। तो जब पढ़ा जाए तो उसमें क्या करो, उसको गौर से सुनो ताकि क्या किया जाए, रहम किया जाए। का गुरूर और घमंड नहीं करते इस पर कभी, इस बात पर घमंड नहीं करते कि वो अल्लाह के सामने आजिज हैं, अल्लाह की तस्बीह करते हैं, अल्लाह सुबहान व तआला के सामने सजदा करते हैं। यहाँ पर आयत सजदा है, पहली मरतबा आई है 90वें जुज में, और आयत सजदा की दुआ जो है सुबहान रबी अला या सुबहान रबी अला नहीं है बल्कि अलग सी दुआ है, सजदा वजिया लिल्लज़ी खलक़हु वसव्वरहु वशक़्क़ समाअहु वबसरहु बिहौलिही वक़ुव्वतिही फ़तबारकल्लाहु अहसनुल ख़ालिक़ीन। तो सारी आपको ऑथेंटिक अहादीस में वो दुआ मिल जाएगी, इंशाल्लाह हम भी शेयर कर देंगे। तो जब तक आपको नहीं याद है तब तक वो पढ़ लें, लेकिन कोशिश करें कि उस दुआ को भी आप लोग याद कर लें सुजूद के मौके पर। जब भी कुरान में सजदा आता है तो उसके मौके पर वो दुआ पढ़ा करें। अब इंशाल्लाह हम सूरह अनफाल बिगिन करते हैं। अनफाल, अनफाल ये मदनी सूरह है। अनफाल का मीनिंग होता है नफिल से बना है, नून फाला, नफिल का मतलब होता है कि किसी चीज का बोनस होना, किसी चीज का एक्स्ट्रा होना। तो अनफाल यहाँ पर माल गनीमत को बेसिकली कहा गया, जहाद के ताल्लुक से अनफाल। जैसे हम नफिल नमाजें पढ़ रहे होते हैं, एक एक है फर्ज है, फिर सुन्नत है, उसके बाद जो नवाफिल है वो एक्स्ट्रा होती है, बोनस होती है। तो उसी तरह से जो फायदा देने में एक्स्ट्रा होती है उनको नफिल कहा जाता है, उसी से अनफाल बना। अच्छा, जो सूरह अनफाल है उसका मरकजी जो मजमून है वो क्या है, फलसफे जिहाद दिया गया है इसके अंदर, दूसरा जिहाद के आदाब बताए गए हैं, फिर जिहाद की तरफ तरगीब दी गई है, उसकी तरफ लोगों का जहन लेकर आया गया है, फिर अहकाम सुलह और जंग दिया गया है कि किस तरह से सुलह की जाए, किस तरह से जंग की जाए, और फजाइल जिहाद की वजाहत की गई है कि जिहाद जब जरूरी हो जाए तो किस कदर जरूरी है कि उसको किया जाए। अच्छा, ये जो सूरह अनफाल है नाजिल हुई है गजवाए बदर के बाद,
दो हिजरी में नाजिल हुई है, जब गजवाए बदर हो चुकी थी, उसके बाद जब अनफाल वगैरह माले गनीमत के ताल्लुक से नाजिल हुई है। गजवाए बदर हुई है जो सब इस्लाम का पहला मारका, इससे पहले इस्लाम की पहली वो जंग है जिसके बाद इस्लाम ने यू टर्न लिया था। इससे पहले भी 8 सीरिया हो चुकी थी, सीरिया कहा जाता है छोटी छोटी जंगें जो होती थी वो हो चुकी थी इससे पहले भी, लेकिन सबसे पहली जो बड़ी जंग हुई थी इस्लाम की वो बदर हुई थी, मदीना में हुई, 2 हिजरी में हुई। अब हुआ यूं था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना आते ही ये मामला किया था, इकोनॉमिक ब्लॉकेट कर दिया था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छापा मार दस्ते लगा रखे थे सब जगह पर, क्योंकि लोग क्या किया करते थे, जो मदीना से निकलने वाले लोग होते थे उनके ऊपर क्या कर देते थे, हमला कर देते, उनका माल जो होता था छीन लिया करते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले इसी चीज का इंतजाम किया कि अगर वो करते हैं तो हम भी करेंगे और हम भी छापा मार दस्ते लगाए रखेंगे जो कि ऐसे काफिले जो होते हैं उनको सबक सिखा सके। अब ऐसा हुआ कि अबू सुफियान जो थे, बहुत हम शॉर्ट में बता रहे हैं, ये काफी डिटेल में बातें हैं, हम इसको बहुत शॉर्ट करके बता रहे हैं। अबू सुफियान जो थे वो अब तक जब ईमान नहीं लाए हुए थे, तो अबू सुफियान का काफिला था और उनको ये पता चल गया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना की तरफ सिक्योरिटी लगा रखी है, इकोनॉमी ब्लॉकेट कर रखा है और साथ साथ लोगों को अपना हलीफ बना रखा है। हलीफ यानी कि लोगों से ट्रीटीज करके रखी हैं, एग्रीमेंट्स करके रखे हैं कि कोई हमारे खिलाफ खड़ा नहीं होगा, या तो अगर वो या तो हमारे दो चीजें उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना आते ही 3 काम किए थे। एक तो ये किया था कि मस्जिद नबवी की तामीर करवाई ताकि सारे मामलात का फैसला एक जगह इकट्ठा होकर किए जाएं। दूसरा ये मामला किया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि छापा मार दस्ते सब जगह लगा रखे थे कि कोई मदीने वालों को लूटे नहीं, क्योंकि आए दिन खदशा लगा रहता था कि लूट मार होती थी और सारा माल लूट लिया जाता था, तिजारती काफिला लूट लिया जाता था। तीसरा काम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना आते ये किया था कि जितने भी आस पास अड़ोस पड़ोस में कबीले थे उन सबसे हल्फ ले लिया, उन सबसे एग्रीमेंट बनवा लिया कि हमारे खिलाफ तुम्हें नहीं खड़े होना है। हाँ, अगर उन्होंने कहा कि नहीं नहीं हम आपसे एग्रीमेंट नहीं करना चाहते, तो उन्होंने कहा फिर न्यूट्रल रहना है तुम्हें, ना तुम कुरैश का साथ दोगे ना कि हमारा साथ दोगे, न्यूट्रल रहोगे, हमारे खिलाफ नहीं खड़े होगे। तो इस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबका साथ ले लिया हुआ था। अब ऐसा हुआ कि अबू सुफियान एक मरतबा उनका जो दस्ता था वो आ रहा था। अब इसके साथ साथ ऐसा हुआ कि अबू सुफियान को खदशा हुआ कि हमारा काफिला लूट लिया जाएगा, तो अबू सुफियान ने खबर पहुंचा दी मक्का में कि ऐसा ऐसा है कि मुझे डर है कि मेरा काफिला लूट लिया जाएगा, आप मेरी मदद के लिए आ जाओ। अब मक्का वालों को तो मौका मिल गया, क्योंकि वो चाहते थे कि मदीना जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सहाबा अकराम को उनको खत्म ही कर दिया जाए, इससे अच्छा मौका कहाँ मिलेगा। तो इस तरीके से ये लोग सारे के सारे चल पड़े, लगभग 1000 लोग थे, खूब नाचते बजाते गाना गाते और जश्न मनाते हुए वहां से निकल पड़े अबू सुफियान की मदद के लिए। मेन अबू सुफियान की मदद उनका मोटिव नहीं था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहबा अकराम को खत्म करना और पूरी तरह से इस किस्से को तमाम करना उनका मकसूद था। अभी यहाँ से चले, अबू सुफियान ने ऐसा किया कि वो अपना काफिला लेके पीछे से पार होकर चले गए। इस दौरान अल्लाह सुबहान व तआला ने आयतें नाजिल कर दी कि तुम्हारे सामने दो ग्रोह आ रहे हैं, एक है अबू सुफियान का काफिला, बड़ा माल गनीमत से लदा फदा है, और एक आ रहा है जो मक्का से पूरे लोग कुरैश आ रहे हैं जो कि तुम्हारे खिलाफ आने वाले हैं, जो तुमसे जंग करने के लिए आ रहे हैं। अब कुछ सहाबा अकराम से जब मशवरा लिया गया कि हम आप अल्लाह ने फरमाया दोनों में से एक काफिला तुम्हें दे दिया, दोनों में से एक ग्रोह तुम्हारे हक में कर दिया जाएगा, जिसकी तरफ तुम बढ़ोगे अल्लाह उसको तुम्हारे ताबे कर देगा। कुछ सहाबा कराम ने कहा कि या रसूलल्लाह हम अबू सुफियान का काफिला करीब भी है, माले गनीमत भी है उसके पास से मिलेगा, इतना बड़ा तिजारती काफिला है, खूब उसके पास माल भी मिलेगा, तो हम उस तरफ चलते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाहा कि हम मक्का की तरफ चले, क्योंकि वहां पर क्या होने वाला था, अगर जंग जीत जाते तो कुरैश की कमर टूट जाती, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और इस्लाम के खिलाफ खड़े हो रहे थे उनके अंदर थोड़ी सी क्या हो जाती, उनकी जो शिद्दत है उसमें कमी आ जाती। अल्लाह सुबहान व तआला ने, ये कुछ प्लान नहीं था, ये ऑल ऑफ सडन हो गया कि वहां से वो लोग चल पड़े और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ से खड़े हुए, और निकले भी किसके लिए थे, काफिले को वो करने के लिए ना। लेकिन इस दौरान की वो आयतें नाजिल हो गई तो अल्लाह सुबहान व तआला ने अल्लाह के इज्न से रुख मक्का वालों की तरफ हो गया और बद्र का जो मारका है वो सामने पेश आया। अब इंशाल्लाह हम आयतें पढ़ते हैं और फिर देखेंगे कि क्या उसके अंदर हुआ था साथ में।
अल्लाह के नाम से जो रहम करने रहमान और रहीम है, तुमसे अनफाल के मुतालिक पूछते हैं, अनफाल माले गनीमत जो थी उसके मुतालिक पूछते हैं, क्योंकि पहली मरतबा ऐसा हुआ कि जंगे बदर के बाद जब मुसलमान जीते हैं तो सारा माले गनीमत आ गया। अब शरीयत, पुरानी जो शरीयतें थी जो मुशरिकान मक्का थे, उनका मामला यूं हुआ करता था कि जो भी उनके पास जो जंग जीत जाता था, जिसके हाथ जो लग जाता था वो उसका ही हो जाता था। एक शख्स है उसके पास सारा ढेर का ढेर माल हो जाता था, किसी के पास कुछ भी नहीं होता था। तो ये मामला पहले का था, उनकी शरीयत में था कि जिसके हाथ में जो आ गया वो उसका मालिक है। अब अल्लाह सुबहान तआला से ये माले गरीमत का मामला पूछ रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ने हर फील्ड में क्या किया, हिदायत अता की, वही नाजिल की। तो अब अनफाल के ताल्लुक से भी क्या था, नबी के बताए हुए अहकाम पर चलना था, अपनी मर्जी से कुछ नहीं करना था, ना ही पुराने कल्चर को मतलब वो करना था फॉलो। तो अल्लाह से जब जब इन लोगों ने क्या किया, सवाल किया अनफाल के मुतालिक, माले गनीमत के मुताबिक, जो बूटी ऑफ वॉर होती है उसके मुतालिक, तो अल्लाह ने कहा कहो ये अनफाल तो अल्लाह और उसके रसूल का है, बस तुम लोग अल्लाह से डरो और अपने आपस के ताल्लुक दुरुस्त करो और अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो अगर तुम मोमिन हो। यानी जो लोग ये कह रहे थे उनमें कि ये जिसने जो कलेक्ट किया वो उसका है, तो अल्लाह ने कह दिया कोई चीज किसी की भी नहीं है, सब अल्लाह और अल्लाह के रसूल का है, कुछ भी नहीं मिलेगा किसी को। पहले यूं कह दिया गया ताकि जो झगड़े अगर होने भी वाले थे आपस में, अगर कोई हुज्जतें होने भी वाली थी, सब खत्म कर दी जाए, इस सारा माल अल्लाह और उसके रसूल का है, तो अब कोई खड़े होकर कुछ नहीं कह सकेगा। फिर उसके बाद क्या कहा गया, इताअत करो अगर मोमिन हो। यानी तुम्हें तो अल्लाह ने एक एक्स्ट्रा वो दे दिया, फेवर दे दिया कि माले गनीमत, पहले जो लोग थे उनके ऊपर गनीमत का माल जो था हराम था। ये मुशरिकान मक्का तो ले लिया करते थे, लेकिन पिछली शरीयतों में जैसे कि मूसा अलैहि सलाम की शरीयत है उसमें हराम था, वो लोग खा नहीं सकते थे, ले नहीं सकते थे। सच्चे अहले ईमान तो वो लोग हैं जिनके दिल अल्लाह का जिक्र सुनकर लरस जाते हैं, और जब अल्लाह की आयात उनको ये सामने पढ़ी जाती हैं तो उनका ईमान बढ़ जाता है और वो अपने रब पर एतमाद रखते हैं, जो नमाज कायम करते हैं और जो कुछ हमने उनको दिया है उसमें से हमारी राह में खर्च करते हैं। ऐसे ही लोग हकीकी मोमिन हैं, इनके लिए इनके रब के पास बड़े दर्जे हैं, वो सूरत से दरगुजर करते हैं, यानी लोगों को माफ करते हैं, और बेहतरीन रिस्क है इस माले गनीमत के मामले में भी। वैसी ही सूरत पेश आ रही है जैसे उस वक्त पेश आई थी जबकि तेरा रब तुझे हक के साथ तेरे घर से निकाल लाया था और मोमिनों में से एक ग्रोह को ये सख्त ना गवार था। यानी अल्लाह सुबहान तआला यहाँ पर बता दिया, पहले मोमिनों की सिफात बता दी कि अगर कोई मोमिन है तो उसके अंदर ये सिफात होनी चाहिए कि वो आपस में लड़ने झगड़ने वाले नहीं होते, बल्कि एक दूसरे को दरगुजर करने वाले होते, नमाजों के कायम करने वाले, इबादात को और माशरात को भी, मामलात को भी साथ लेकर चलने वाले होते हैं। फिर ऐसे लोगों के लिए बेहतरीन रिस्क है इस माले गनीमत के मामले में भी। वैसी ही सूरत पेश आई है जैसी उस वक्त पेश आई थी जबकि तेरा रब तुझे हक के साथ तेरे घर से निकाल लाया था और मोमिनों में से एक ग्रोह को ये सख्त ना गवार था, वो इस हक के मामले में तुझसे झगड़ रहे थे, दरा हालांकि वो साफ साफ नुमाया हो चुका था। इनका हाल ये था कि गोया वो आंखों देखे मौत की तरफ हाँके जा रहे हैं। यानी ये मामला बताया जा रहा है कि अबू सुफियान का काफिला था, तो कुछ लोगों ने क्या कहा कि हम क्यों बिला वजह में जाकर जंग करें मक्का वालों से, हम कुरैश से जंग क्यों करते हैं, इससे अच्छा तो हम यहाँ चलते हैं ना, और यहाँ पर क्या मिलेगा, माल गनीमत भी मिलेगी, तिजारत का काफिला है, तिजारती काफिला है, माल भी मिलेगा। तो यहाँ पर अल्लाह ने फरमाया कि ये लोग ऐसे समझ रहे थे मौत को हम खुद ही चूज कर रहे हैं, गोया के वो आंखों देखे मौत की तरफ हाँके जा रहे हैं। याद करो वो मौका जबकि अल्लाह तुमसे वादा कर रहा था कि दोनों ग्रोहों में से एक एक तुम्हें मिल जाएगा, अबू सुफियान के काफिले में से या फिर कुरैश अहले कुरैश में से मिल जाएगा। तुम चाहते हो कि कमजोर ग्रोह तुम्हें मिल जाए, अबू सुफियान का काफिला मिल जाए, मगर अल्लाह का इरादा ये था कि अपने इरशादात से हक को हक कर दिखाए और काफिरों की जड़ को काट दे। नजर बिन हारिस एक शख्स था वहां पर, वो बड़ा सरदार था, उसने क्या कहा था कि ए अल्लाह अगर हम सच्चे हैं तो हक को हक कर दिखा, आज फर्क कर दे हक और बातिल में, यानी आज यौम फुरकान हो ही जाए। अल्लाह सुबहान तआला ने उसकी दुआ उसी पर दे उसके ऊपर पलट गई, उसी दिन को अल्लाह ने यौमुल फुरकान बना दिया, हक को हक साबित कर दिया और बातिल को बातिल साबित कर दिया, और उसकी दुआ उसके ऊपर उसके उसके ऊपर उलट गई ताकि हक हक हो
होकर रहे और बातिल बातिल हो जाए, ख्वाब मुजरिमों को ये कितना ही नागवार हो। यानी अगर एक तिजारती काफिला ले लेते, लूट लेते, अबू सुफियान का काफिला ले लेते, तो उससे क्या होता, मजीद और लोग क्या हो जाते, उनके खिलाफ खड़े हो जाते। लेकिन एक मरतबा अगर कुरैश को मजा चखा दिया जाता, तो फिर जो लोग जुर्रत कर रहे थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ प्लानिंग्स की, वो एक हद तक क्या हो जाते, रुक जाते। इसीलिए अल्लाह सुबहानहु तआला ने मुशरिकाने मक्का को सबक सिखाने के लिए इस तरफ लोगों का रुख कर दिया। और वो मौका याद करो जबकि तुम अपने रब से फरियाद कर रहे थे। जवाब ने उसने फरमाया कि मैं तुम्हारी मदद के लिए पे दर पे 1000 फरिश्ते भेज रहा हूँ। यानी कि ये लोग 313 थे बदर में, और काफिर जो थे 1000 की तादाद में थे। जितने काफिर थे उतने ही अल्लाह सुबहानहु तआला ने फरिश्ते भेज दिए मदद के लिए। ये बात अल्लाह ने तुम्हें सिर्फ इसलिए बता दी है कि तुम्हें खुशखबरी हो और तुम खुश हो जाओ, तुम्हारे दिल इससे मुतमईन हो जाएं। वरना मदद तो जब भी होती है अल्लाह ही की तरफ से होती है। यकीनन अल्लाह जबरदस्त और दाना है। यानी फरिश्ते क्यों आ रहे थे कि वो लोगों के सामने यानी जंग ईमान वाले ही करेंगे। फरिश्ते क्या करेंगे, इनकी हिम्मत बनाएंगे, इनको मजीद सपोर्ट करेंगे कि लोग ये जो है आसानी से लड़ सके। तो फरिश्ते क्या करते हैं, हिम्मत अफजाई करने का काम करते हैं जब इंसान नेकी का काम कर रहा होता है। और वो वक्त जबकि अल्लाह अपनी तरफ से गुनूदगी की शक्ल में तुम पर इत्मीनान और बेखौफी की कैफियत तारी कर रहा था और आसमान से तुम्हारे ऊपर पानी बरसा रहा था, दो चीजें इनके साथ और मौजजाती तौर पर हो गई कि अल्लाह सुबहानहु तआला ने क्या किया, इनको हालांकि इनके ऊपर कुरैश मक्का आकर इनके सर पर तलवारें खड़ी हुई हैं, खूब आराम से ये सोए। और जो मुशरिकान मक्का बिल्कुल ये क्या करते हुए आए थे, ढोल ताशे तमाशे करते हुए आए थे, तो थक कर चूर हो चुके थे। तो अल्लाह ने एक तो फेवर ये किया कि इनको फ्रेश कर दिया पूरी तरह से, और जो लोग नींद के बाद ये क्या हो गए, बिल्कुल तरोताजा हो गए। दूसरी तरोताजगी किस तरह से आता कि जहां पर ये बदर के मुकाम पर थे वहां पर रेत वगैरह थी, अल्लाह ने क्या किया, पानी बरसा दिया। पानी बरसाया तो इनके कदम जम गए, जिस जगह पर ये थे उस जगह पर पानी बरसाया, इनके कदम भी जम गए। और दूसरा, जिनको जिस चीज की जरूरत थी, जिनको वजू की हाजत थी, गुस्ल की हाजत थी, उस पानी के जरिए से उन्होंने कर लिया। तो अल्लाह देखिए, इंसान जब पानी से नहा लेता है ना, तो बहुत ज्यादा उसके लिए आसानी हो जाती है और बहुत जो उसका बोझ होता है ना, भारीपन होता है, वो उतर जाता है। तो अल्लाह ने इनकी थकान भी उतार दी, इनका बोझ भी हल्का कर दिया, इस तरीके से इनको फेवर किया। फरिश्तों से मदद भी उतार दी, आसमान से तुम्हारे ऊपर पानी भी बरसा दिया ताकि तुम्हें पाक करे और तुमसे शैतान की डाली हुई नजासत दूर करे और तुम्हारी हिम्मत बंधाए और इसके जरिए से तुम्हारे कदम जमा दे। और वो वक्त जबकि तुम्हारा रब फरिश्तों को इशारा कर रहा था कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, तो अहले ईमान को साबित कदम रखो, मैं अभी इन काफिरों के दिलों में रौब डाले देता हूँ, बस तुम इनके गर्दनों पर जरब और जोड़ जोड़ पर चोट लगाओ। यानी अल्लाह सुबहानहु तआला ने ईमान वालों के हर वार पर क्या किया था, ईमान वालों का रौब डाल दिया था। ऐसा रौब डाल दिया कि जब मुशरिकाने मक्का लड़ कर गए थे, तो उसके बाद लोगों को काफी वक्त तक हिम्मत ही नहीं हुई कि हम सोच भी सके कि इनके काफिले को लूटें या इनके साथ कोई गलत हरकत करने का सोचें। तो अल्लाह सुबहानहु तआला ने ईमान का रौब डाल दिया था, और ईमान का अपना रौब होता है, जिस कदर जिसका ईमान बुलंद होगा उसी कदर उसका रौब बुलंद होगा। हजरत खालिद बिन वलीद जब गए हैं रोमन एम्पायर में, वो जो बादशाह था अकेले चले गए हैं, उनको ये इतना भी खौफ नहीं था कि लोग मुझे कत्ल कर देंगे या सूली पर चढ़ा देंगे या कुछ ना कुछ मेरे साथ हो जाएगा। अकेले गए और जाकर जब वो हंस रहा था कि देखो कौन लड़ने आया, अकेला एक शख्स, जब वो बादशाह था वहां का रूम का, वो हंस रहा था। और जैसे जैसे वो आगे बढ़ते जा रहे हैं उसके ऊपर खौफ तारी होता गया। और जब उसने पूछा डर के मारे कि तुम क्यों आए हो, तो कहा कि मुझे पता चला है रूमियों का खून बड़ा मीठा होता है, हम खून तुम्हारा चूसने आए हैं। यानी इस कदर ये इतने गट से जाकर बोलकर और लौट कर भी आ गए, और उनके अंदर ये हिम्मत और ये मजाल नहीं हो सकी कि उनको एक वार भी दे सकते, यानी कि वो जाकर लौट कर आए। तो ये क्या था, ये ईमान का रौब था। अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या करते हैं, जितना जिसका ईमान बुलंद होता है अल्लाह काफिरों पर उसका रौब डाल देते हैं। ये इसलिए कि उन लोगों ने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाबला किया, और जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाबला करे अल्लाह उसके लिए नहायत सख्त गीर है। ये है तुम
लोगों की सजा, अब इसका मजा चखो और तुम्हें मालूम हो कि हक का इनकार करने वालों के लिए दोजख का अजाब है। ए ईमान लाने वालों, जब तुम एक लश्कर की सूरत में कुफार से दो चार हो तो इनके मुकाबले में पीठ ना फेरो, यानी मैदान जंग से भाग ना जाओ। अल्लाह सुबहानो ताला ने इस पर बड़ी बड़ी वईदे पेश की है कि कोई बंदा जंग के मैदान को छोड़कर भाग जाए जिसने ऐसे मौके पर पीठ फेरी, इल्ला ये कि जंगी चाल के तौर पर ऐसा करे, यानी कोई कोई मूव हो जो कोई ट्रिक हो, कोई मूव हो जो जिसके जरिए से वो पीछे हट रहा है, या फिर दूसरा ये कि दूसरी फौज से जा मिलने के लिए, या किसी दूसरी फौज से जा मिलने के लिए, तो वो अल्लाह के गजब में घिर जाएगा, उसका ठिकाना जहन्नम होगा और वो बहुत बुरी जाए बाज गश्त है। यानी अगर तुम जंग के मैदान को इसलिए छोड़ रहे हो कि तुम्हें किसी दूसरे का अपने अपने ही दूसरे ग्रोह से मिलना है, या तुम्हारी कोई जंगी मूव हो, कोई ट्रिक हो, कोई कोई इस तरीके से तुमने इसके हिकमत अमली लगाई हो कि पीछे हटे बगैर काम नहीं होगा, तब तो तुम जंग के मैदान को छोड़ सकते हो। इसके अलावा अल्लाह ने फरमा दिया तो वो क्या हो जाएगा, बहुत बुरी उसकी क्या है, उसका ठिकाना जहन्नम है। जंग के मैदान को ठिकाना छोड़ने वाले का ठिकाना अल्लाह ने फरमाया जहन्नम है। बस हकीकत यह है कि तुमने उन्हें कत्ल नहीं किया बल्कि अल्लाह ने इनको कत्ल किया, और तुमने उन्हें नहीं फेंका बल्कि अल्लाह ने फेंका, और मुंहों के मोमिनों के हाथ जो इस काम में इस्तेमाल किए गए तो ये इसलिए था कि अल्लाह मोमिनों को एक बेहतरीन आजमाई से कामयाबी के साथ गुजार दे। यकीनन अल्लाह सुनने वाला और जानने वाला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब जंग शुरू हुई थी उससे पहले रमा यानी क्या किया था, मिट्टी फेंकी थी इनकी तरफ और अल्लाह ने कहा था इनके चेहरे बिगड़ जाएं। तो उसके बाद क्या हुआ कि जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिट्टी फेंकी और इनकी आंखों में चली गई, सोचे इतनी सी मुट्ठी भर मिट्टी अल्लाह सुबहानो ताला ने सब काफिरों तक पहुंचा दी और ईमान वालों ने इन पर हमला कर दिया और ये गालिब आ गए। ये मामला तो तुम्हारे साथ है और काफिरों के साथ मामला ये है कि अल्लाह इनकी चालों को कमजोर करने वाला है। इन काफिरों से कह दो अगर तुम फैसला चाहते हो तो लो, फैसला तुम्हारे सामने आ गया। यानी इसने कहा था नजर बिन हारिस ने कि अल्लाह फैसला कर दे हक और बातिल में, अल्लाह ने कर दिया फैसला और ईमान वालों को जिता दिया। अब बाज आ जाओ तो तुम्हारे ही लिए बेहतर है, वरना फिर पलट कर इसी हिमाकत का इयादा करोगे तो हम भी इसी सजा का इयादा करेंगे, और तुम्हारी जमीयत ख्वाह वो कितनी ही ज्यादा हो तुम्हारे कुछ काम ना आ सकेगी। अल्लाह मोमिनों के साथ है। ए ईमान लाने वालों, अल्लाह और इसके रसूल की इताअत करो और हुक्म सुनने के बाद इससे सरताबी ना करो, उन लोगों की तरह ना हो जाओ जिन्होंने कहा कि हमने सुना हालांकि वो नहीं सुनते, यानी हक को सुनने से इनकार करते हैं। यकीनन खुदा के नजदीक बदतरीन किस्म के जानवर वो बहरे गूंगे लोग हैं जो अक्ल से काम नहीं लेते। यानी अल्लाह ने उनको जानवरों के बराबर कहा कि जो हक को सुनने से अपनी आंखों और दिल को बंद रखते हैं, आंखों और कान को। अगर अल्लाह को मालूम होता कि इनमें कुछ भी भलाई है तो वो जरूर उन्हें सुनने की तौफीक देता, लेकिन भलाई के बगैर अगर वो इनको सुनवाता तो वो बेरुखी के साथ मुंह फेरते। ए ईमान लाने वालों, अल्लाह और उसके रसूल के की पुकार पर लब्बैक कहो जबकि रसूल तुम्हें इस चीज की तरफ बुलाए जो तुम्हें जिंदगी बख्शने वाली है। क्या जिंदगी बख्शने वाली थी? दोबारा पैदा हो रहे थे, मतलब इनके दिल जिंदा हो जाते कुरान की रोशनी के जरिए से। और जान रखो कि अल्लाह आदमी और उसके दिल के दरमियान हायल है और इसी की तरफ तुम सिमटे जाओगे। यानी अल्लाह सुबहानो ताला बंदों के दिलों के हाल से वाकिफ है, वो जिस तरफ चाहे बंदे को फेर दे, वो देखता है बंदा किस जानिब जाना चाहता है, अल्लाह सुबहानो ताला उसको उसी जानिब चला देता है। और बचो उस फितने से जिसकी शामत मखसूस तौर पर सिर्फ उन्हीं लोगों तक महदूद ना रहेगी जिन्होंने तुम में से गुनाह किया हो, और जान रखो कि अल्लाह सख्त सजा देने वाला है। यानी अगर तुम नाफरमानियां करते रहोगे और नेकी का हुक्म, अभी हमने देखा ना दो कौमों का तस्करा किया गया जिसमें से सब्त वालों के मुतालिक तीन में से दो को हलाक किया गया, अल्लाह ने फरमाया कि जब आजाब आता है तो फिर सबको अपने चपेट में ले लेता है, फिर किसी को नहीं छोड़ा जाता। अल्लाह सुब्हानहु ताला ने इनके ऊपर आजाब दिया लेकिन पूरी तरह आजाब नहीं दिया। देखिए इनके ऊपर खुसूसी आजाब आया, उमूमी आजाब नहीं आया, क्योंकि बात यह है कि दो मरतबा इनके ऊपर आजाब आया, एक तो बदर के मुकाम पर आया और एक जब आया जब हजरतुल विदा के मौके पर, दो जगह पर आया था। पूरी आम तौर पर आजाब इसलिए भी नहीं आया क्योंकि इनके अंदर बहुत सारे लोग जो थे उनके दिल जो थे बाद में इस्लाम के लिए नरम होने वाले थे, क्योंकि देखो अबू सुफियान है,
ये भी क्या थे, इस्लाम के खिलाफ थे, लेकिन बिल आखिर क्या हुआ, वो भी फतेह मक्का के वक्त ईमान ले आए। तो बहुत से लोग थे जो बाद में, अभी इस्लाम दुश्मन बने हुए थे, बाद में क्या होने वाले थे, इस्लाम कबूल करने वाले थे, इसलिए अल्लाह ने उमूमी अजाब इन पर नहीं दिया था। और बच्चों उस फितने से जिसकी शामत मखसूस तौर पर सिर्फ उन लोगों पर नहीं आती जिन्होंने गुनाह किया, बल्कि वो सब पर आ जाती है। याद करो वो वक्त जब जबकि तुम थोड़े थे, जमीन में तुमको बेजोर समझा जाता था, तुम डरते रहते थे कि कहीं लोग तुम्हें मिटा ना दें। यानी ये मक्का की जिंदगी की बात की जा रही है। अल्लाह ने तुमको जाए पना मुहैया कर दी, मदीना पहुंचा दिया, अपनी मदद से तुम्हारे हाथ मजबूत किए, और तुम यानी अल्लाह सुबहान तआला ने हर कदम पे फिर फरिश्तों के जरिए से फिर हर तरीके से तुम्हारी मदद की और तुम्हें अच्छा रिस्क पहुंचाया। शायद कि तुम शुक्रगुजार बनो। ऐ ईमान लाने वालों, जानते बूझते अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खयानत ना करो, अपनी अमानतों में गद्दारी के मुर्तकिब ना हो, और जान रखो कि तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद हकीकत में सामान आजमाइश है, और अल्लाह के पास अजर देने के लिए बहुत कुछ है। यानी अल्लाह सुबहान तआला ने बता दिया, माल और औलाद अगर अल्लाह के हुक्म के ताबे होगी तो फिर वो तुम्हारे लिए नेमत है, वरना वो तुम्हारे लिए बहुत बड़ा फितना है, बहुत बड़ी आजमाइश है। ऐ ईमान लाने वालों, अगर तुम खुदा तरसी की जिंदगी इख्तियार करो तो अल्लाह तुम्हारे लिए कसौटी बहम पहुंचा देगा, और तुम्हारी बुराइयों को तुमसे दूर कर देगा, और तुम्हारे कसूर माफ कर देगा। अल्लाह बड़ा फजल फरमाने वाला है, वो वक्त भी याद करने के काबिल है जबकि मुनकिरीन हक तेरे खिलाफ तदबीरें सोच रहे थे कि तुझे कैद कर दें या कत्ल कर डालें या जिला वतन कर दें। वो अपनी चाले चल रहे थे और अल्लाह अपनी तदबीर कर रहा था, और अल्लाह सबसे बेहतरीन तदबीर करने वाला है। यानी ये मक्का में चाह रहे थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी तरह से क्या कर दिया जाए, या तो जिला वतन या तो उनको कत्ल कर दिया जाए, लेकिन अल्लाह की तदबीर कितनी खूबसूरत थी कि यही फिर बाद में क्या हुआ, बदर में इतने 70 जो काफिर थे उनका कत्ल किया गया था, और 70 को कैदी बना लिया गया था। जब इनको हमारी आया सुनाई जाती थी तो कहते थे कि हाँ सुन लिया हमने, हम चाहे तो ऐसी ही बातें हम भी बना सकते हैं। ये तो वही पुरानी कहानियां है जो पहले से लोग कहते आ रहे हैं, और वो बात भी याद है जो उन्होंने कही थी कि खुदाया अगर ये वाकई हक है और तेरी तरफ से है तो हम पर आसमान से पत्थर बरसा दे या कोई दर्दनाक अजाब हम पर ला दे। यानी कि इनकी सरकशी का आलम यह है कि अगर निशानी मांग भी रहे हैं तो कोई खैर की बात नहीं मांग रहे, अजाब की बात मांग रहे कि अजाब हम पर नाजिल कर दे। उस वक्त तो अल्लाह इन पर अजाब नाजिल करने वाला ना था जबकि तुम इनके दरमियान मौजूद थे, और ना अल्लाह का ये कायदा है कि लोग इस्तग़फार कर रहे हों और वो उनको अजाब दे दे। दो फॉर्मूलाज बता दिए गए, जब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या कोई भी नबी किसी उम्मत में मौजूद होता है उस पर अजाब नहीं लाया जाता। उसी के बरक्स अल्लाह ने फरमाया, देखिए आज तो हमारे दरमियान कोई नबी नहीं है, तो अल्लाह ने दूसरा हमें एक जबरदस्त फॉर्मूला दे दिया कि तुम इस्तग़फार करते रहो। जिस कदर तुम इस्तग़फार करते रहोगे अल्लाह के अजाब इताब को वो क्या कर देता है, ठंडा कर देता है, अल्लाह फिर अजाब नहीं देता। इब्ने कय्यम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो जब किसी मतलब जगह पर वबा फैल जाए या कोई गुनाह मतलब आम तौर पर लोग मरने लगे, कसरत बढ़ जाए, तो तुम कसरत से मिलकर एक साथ इकट्ठे क्या करो, इस्तग़फार करो, और जो भी म्यूजिक वगैरह के जो आलात है, जो इंस्ट्रूमेंट है, उसको तोड़ दो, उनको खत्म कर दो। यानी मौसीकी वगैरह से परहेज करो, दूसरा काम यह इस्तग़फार करो। ये दो काम कर लोगे तो अल्लाह जो वबाएं हैं जो बलाएं हैं उनको क्या कर देगा, दूर कर देगा। तो यानी इस्तग़फार बहुत बड़ा जरिया है कि अल्लाह के गुस्सा जो है इससे ठंडा हो जाता है। लेकिन अब क्यों ना वो इन पर आजाब नाजिल करे जबकि वो मस्जिद हराम का रास्ता रोक रहे हैं, यानी लोगों को हज करने नहीं आने दे रहे, लोगों को उमरा करने नहीं दे रहे, लोगों को रोकते हैं, तो अल्लाह सुबहान तआला ने अब इन पर आजाब नाजिल करेगा। हालांकि वो इस मस्जिद के जायज मुतवल्ली नहीं है, उसके जायज मुतवल्ली तो सिर्फ अहले तकवा ही हो सकते हैं, मगर अक्सर लोग इस बात को नहीं जानते। बैतुल्लाह के पास इन लोगों की नमाज क्या होती है, बस सीटियां बजाते हैं, तालियां पीटते हैं, बस अब लो इस अजाब का मजा चखो अपने उस इनकार के हक की पादाश में जो तुम करते हुए आए हो। यानी अल्लाह ने बता दिया दीन में सीटियां बजाना, गाने बजाना और ये ढोल ताशों का इस्तेमाल करना ये दीन का हिस्सा नहीं है। देखिए सहाबा किराम ने क्या ढोल बजा बजा कर दीन पहुंचाया हम तक? नहीं, वो क्या कव्वालियां गाया करते थे? नहीं, अल्लाह सुबहान तआला ने हमें दीन जो है बड़ी सीरियसनेस के साथ पहुंचाया गया है। इसके अंदर खेल तमाशा हंसी मजाक ऊट पटांग चीजें नहीं है, इस दीन का हिस्सा नहीं है। तो यहाँ पर बताया गया कि वो लोग क्या करते थे, अपने दीन को ये
समझते थे कि सीटियां बजाना, नाच लेना, गा लेना ये दीन का हिस्सा है। जिन लोगों ने हक को मानने से इनकार किया है वो अपने माल खुदा के रास्ते से रोकने के लिए सर्फ कर रहे हैं और अभी और खर्च करते रहेंगे, मगर आखिरकार यही कोशिशें इनके लिए पछतावे का सबब बनेंगी। फिर वो मगलूब होंगे, फिर ये काफिर जहन्नम की तरफ घेर लिए जाएंगे ताकि अल्लाह गंदगी को पाकिजगी से छांट कर अलग कर दे और हर किस्म की गंदगी को मिलाकर इकट्ठा करके फिर उसे पुलंदे को उस पुलंदे को जहन्नम में झोंक दे। यही लोग असली दीवालिये हैं। यानी अल्लाह ने बता दिया पाकी क्या है, अल्लाह का दीन, और उसके अलावा तमाम चीजें जो हैं नापाकी और विच की तरफ लेकर जाती हैं। अल्लाह ने फरमाया हर किस्म की पाकी, शिर्क है, फिस्क है, कुफ्र है, सबका एक पुलंदा, एक ऐसा होता है ना जब बड़ी कहीं नीचे की तह में डालना होता है तो हम क्या करते हैं, सारी चीजों को इकट्ठा करते हैं और एक बार धक्का दे देते हैं। अल्लाह ने कहा ऐसे ही इनको धक्का दे दिया जाएगा और ये ही असल क्या हो गए, बैंकरप्ट हो गए। इनके पास से सारी नेकियां, सारे अमल जाए हो गए। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन काफिरों से कहो कि अगर अब भी बाज आ जाएं तो जो कुछ पहले हो चुका है उससे दरगुजर कर लिया जाएगा, लेकिन अगर ये इसी पिछली रविश का इआदा करेंगे तो गुज़िश्ता कौमों के साथ जो कुछ हो चुका है वो सब को मालूम है। ए ईमान लाने वालों, इन काफिरों से जंग करो यहाँ तक के फितना बाकी ना रहे और दीन पूरा का पूरा अल्लाह के लिए हो जाए। फिर अगर वो फितने से रुक जाएं तो इनके आमाल का देखने वाला अल्लाह है, और अगर वो ना माने तो जान रखो कि अल्लाह तुम्हारा सरपरस्त है और वो बेहतरीन हामी और मददगार है। फितना किसे कहा गया, जिस सरजमीन पर अल्लाह के दीन पर अमल करना मुश्किल हो जाए उसे कहा जाता है वो फितना। ये है फितना कि अल्लाह के दीन पर अमल करना मुश्किल हो जाए। तो अल्लाह ने क्या फरमाया के हैव वॉर इन ऑर्डर टू हैव पीस, जब जब भी सुकून चाहिए, जब भी अमन व अमान चाहिए, जहां जरूरत होगी वहां पर जंग की जाएगी। ऐसा नहीं है कि हम हाथ पर हाथ धरे बैठे देखते रहेंगे। दिफा के तौर पर ऑफेंसिव डिफेंसिव दोनों ही जंगें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की हैं, तो दोनों जरूरत के मुताबिक होंगी, जहां जहां जरूरत होगी। अल्लाह सुबहानहु तआला इस पर हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वआखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, बारकल्लाहु ली वलकुम फिल कुरआनिल अज़ीम वनफ़अनी वइयाकुम बिज़िक्रि वआयातिल हकीम। اللهم ارزقني يتفكر وتدبر بما يتلوه لساني من كتابك والفهم له والمعرفة بمعانيه والنظر في عجائبه والعمل بذلك ما بقيت إنك على كل شيء قدير. اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا هدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر الدعوانا أن الحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।